لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا المؤيد، بشيرنا المسدد، نذيرنا المجدد، المصطفى الأمجد، والمحمود الأحمد، أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين، الأئمة الهداة المهديين، الراشدين المعصومين المظلومين، سيما للإمام المنتظر والحجة الثاني عشر، اللهم عجل له الفرج، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: ألهاكم التكاثر، وقل إنا صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ان برادر محترم سے معذرت کے ساتھ جو کل بقول ان کے ساری رات نہج البلاغہ کو لے کر بیٹھے رہے، لیکن انہیں وہ خطبہ نہیں ملا جس کا حوالہ بہت سرسری اور جلدی جلدی میں نے کل کی مجلس میں دیا تھا. اور جس طرح سے وہ نہج البلاغہ لے کے بیٹھے، تو اس سے مجھے یہ یقین ہے کہ وہ ریگولر نہج البلاغہ کا مطالعہ کرتے ہیں. لیکن اگر کوئی اور ہوتا تو میں یہی کہتا کہ چلیں، میری مجلس کا کم از کم اتنا فائدہ تو ہوا کہ شیلف پر رکھی ہوئی نہج البلاغہ کی مٹی کو جھاڑ کر چاہے خالی اس کی لسٹ ہی مگر پڑھی تو گئی. مگر جس طرح انہوں نے حوالہ دیا کہ میں ساری رات ڈھونڈتا رہا، مولانا وہ تو خطبہ ہے ہی نہیں. دیکھیں، یہ ریفرنسز کا مسئلہ بڑا مشکل ہوتا، حتیٰ یہ کہ قرآن کی آیتوں کے اندر بھی بعض اوقات یہ غلط فہمیاں ہو جاتی. ایک تو یہ ہے کہ آیتوں کی نمبرنگ، اب 6238 آیتیں ہیں قرآن میں کہ 6666، 6666 یا 6238، یہ دو تو مشہور قول ہیں. لیکن یہ اختلاف اسی لیے کہ آیتوں کی نمبرنگ کے اندر ایک اختلاف پایا جاتا، تو خاص طور پر اس حوالے سے کہ بعض اوقات آیتوں کی نمبرنگ میں بسم اللہ کو بھی نمبر ایک یا نمبر ون دیا جاتا. اور یہ ہے کہ آج کل عام طور پہ یہ ہے کہ بسم اللہ کو نمبر میں شامل نہیں کیا جاتا. قرآن کے سوروں کے نام، اس میں بھی بعض اوقات اتنا بڑا اختلاف ہو جاتا ہے ریفرنس میں کہ ہم نے کہا کہ قرآن کریم کی فلاں آیت سورہ مومن میں ہے، اس نے پورا قرآن چھان مارا، سورہ مومن نام کا کوئی سورہ ہی اسے قرآن میں نہ ملا. وہ بھی اپنی جگہ صحیح ہے، سورہ کے دو نام. اور سعودی عرب سے جو قرآن چھپ کے آ رہا ہے، اس میں دوسرا نام لکھا ہوا، سورہ دہر، سورہ انسان. تو اب یہ حوالوں کے مسئلے تو اپنی جگہ ہیں، جو نہج البلاغہ میں اور زیادہ یہ مسئلے پائے جاتے. لیکن جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، میں نے کل قطن یہ تذکرہ نہیں کیا تھا کہ یہ خطبہ نہج البلاغہ کا ہے جس میں مولا کاش اور کاش اور کاش کا لفظ استعمال کیا، بلکہ کل کی پوری تقریر میں اول سے آخر تک کہیں بھی نہج البلاغہ کا لفظ نہیں آ پایا. تو اب اگر ذہن میں یہ خیال ہے کہ مولا کا خطبہ جب کہا جائے گا تو وہ سب نہج البلاغہ میں ہو، یہ قرآن کی تو خاصیت ہے کہ قرآن کی جو آیت ہے وہ اسی قرآن کے اندر، نہ ایک آیت اس قرآن سے باہر ہے اور نہ ہی ایسا ہے کہ اس قرآن میں کوئی باہر کی چیز آ گئی. ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کے گھر میں، خاص طور پر کچھ بد سلیقہ خواتین کے یہاں، قرآن کی کچھ آیتیں ان کی بکریاں کھا گئی. لیکن جہاں تک ہمارا عقیدہ ہے، اس کے اعتبار سے
कुरान जो है जब कहा जाएगा ये कुरान की आयत है तो आपको इसी कुरान में मिलेगी, लेकिन जब ये कहा जाएगा कि मौला का खुतबा, अब आजकल जो दो खुतबे सबसे ज्यादा मशहूर हैं दोनों ही नहजुल बलागा में नहीं। पहला मौला का वो खुतबा जिसके अंदर अव्वल से आखिर तक कोई नुक्ता इस्तेमाल नहीं हुआ, ढूंढते रहिए आप नहजुल बलागा को, हिफ्ज भी कर लीजिए, लेकिन ये खुतबा नहजुल बलागा में है ही नहीं। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये मौला का खुतबा नहीं रहा। मौला का वो खुतबा जिसमें अव्वल से आखिर तक एक बार भी लफ्ज अलिफ नहीं आया, और वो भी तहदी के मकाम पे था, एक चैलेंजिंग सिचुएशन बन गई थी जब किसी ने कहा था, दोस्तों की महफिल में बात हो रही मौला के जमाने, कि अरबी जबान में तो कोई एक जुमला नहीं कह सकता जिसमें अलिफ ना। तो मौला ने मुस्कुरा के कहा तू एक जुमले की बात करता, और उसी वक्त वो खुतबा दिया, लेकिन वो भी आपको नहजुल बलागा में नहीं मिले। तो अब ये खुतबा जो है, अच्छा फिर किसी बहुत ही ज्यादा गैर मोतबर किताब में भी नहीं, काफी जो हमारे यहां सनद के एतबार से हदीस की सबसे बेहतर किताब। मैं ये नहीं कह रहा कि ये सबसे मोतबर है इसलिए कि हमारे पास सही का तस्वुर ही नहीं, हम इसको सही काफी नहीं कहते हैं, ऐसी कोई किताब ही नहीं है कि जिसमें सारी हदीसें सही हों, लेकिन बाकी तमाम हदीस की किताबों के मुकाबले में सबसे बेहतर किताब काफी। इस काफी की वॉल्यूम 8 जिसका नाम रौजा। अब ये सारी बातें शायद मैंने गैर मुतालिका छेड़ दी, लेकिन उन मोमिन की रात भर की मेहनत का खुलासा ये निकला कि मौलाना ने गलत चीज पढ़ी, है नहीं है नहजुल बलागा में, है नहीं। मैंने कब कहा था नहजुल बलागा में है, मैंने कहा था मौला ने यह खुतबा इरशाद फरमाया। और काफी जैसी किताब वॉल्यूम 8 रौजतुल काफी। और जब इसकी बात आई है तो एक दो बातें इसलिए कह दूं कि कल की मजलिस के बाद एक सवाल भी बहुत ज्यादा किया गया। अब ये हरेक का सवाल नहीं, लेकिन किया गया तो वो इसी खुतबे से मुताल्लिक, और वो ये, वो सवाल की मंजिल पे बाद में आता हूं, पहले इस खुतबे का एक वो कल वाला जुमला, इससे पहले कि कोई साहब रौजतुल काफी तक पहुंच जाए और वहां पे वो कहें कि मौलाना जुमला जरा सा बदला हुआ, मैं खुद ये इकरार करूं कि हां वक्त की कमी की वजह से और मेरा मौजू कुछ और था, इसलिए मैंने जल्दी जल्दी वो जुमला पढ़ा, एक ही जुमला तो इस खुतबे का पढ़ा था, और वो जुमला असल मौला ने एक इम्तिहान लिया या ट्रायल में डाला, या हमें और आपको ना सही कि हम तो मौला के हर कौल पे आंखें बंद करके यकीन करते हैं, लेकिन उनको जो ये कहें कि अली बिला वजह मुसलमानों को इतना बुरा समझ रहे थे कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं कर सकता, जरा हिम्मत दिखाते ना उज़ु बिल्ला, ये अल्फाज तो ही नहीं मान, लेकिन दुश्मनान अहले बैत जिस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं उसी को मैं इस वक्त उनकी जबान बोल रहा हूं, कहते कि जरा हौसला दिखाते, जरा हिम्मत दिखाते और ये सारी जो उनकी ख्वाहिशात थी उसे पूरा करते कुछ नहीं होता। और फिर मिसाल दे देते कि अली से पहले ऐसे कड़क लोग गुजरे थे कि उन्होंने ये कर दिया और वो कर दिया और शराब के नशे में 2 रकत की नमाज 4 रकत पढ़ दी तो किसने कोई कंप्लेन की, कोई प्रोटेस्ट नहीं। तो मौला ने इस खुतबे के अंदर खाली ये नहीं कहा कि मैं काश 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 मैं ये करता, मैं ये करता, एक मिसाल भी दी, और वही मिसाल कल मैंने जल्दी जल्दी बयान की। मौला ने कहा कि देखो क्या तुम नहीं देख रहे कि मैंने सिर्फ इतना कहा था, ये खुतबे का जुमला है रौजतुल काफी, आज रात जो मेहनत करने वाला है तो वो उससे पहले ही मैं उसको उस मेहनत से बचा रहा हूं, ये वो असल जुमला ये कि मौला ने फरमाया कि देखो मैंने सिर्फ इतना कहा। अच्छा ये जुमला मौला का आया है खुतबे के आखिर, पहले सारे वो जुमले मौला ने इरशाद फरमाए काश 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 काश, ये अली की कमजोरी नहीं है, ये अली की नाताकती नहीं है, ये हुक्म खुदा के सामने अली की खामोशी है, तो उसमें आखिरी जुमला ये आ रहा कि और देखो मैंने सिर्फ इतना ही कहा था ना कि ला इज्तिमा फी शहर रमजान इल्ला फिल्ल फरीजा, कि देखो रमजान के महीने में सिवाय वाजिब नमाज के नमाज जमात कायम ना करना, और क्या तुम्हारे सामने ये नहीं हुआ, ये मौला ने एक चीज पे अमल कर लिया
और अमल भी अभी खाली जबानी किया कि मौला फरमाते अभी मैंने ये कहा था तो क्या मेरे अपने लश्कर में जो मेरी हिमायत में लड़ने आ रहे हैं, ये जुमला है मौला, मेरा वो सिपाही जो मेरी हिमायत में लड़ने आ रहा, क्या उसने आवाज बुलंद नहीं की क्या है मुसलमानों होशियार हो जाओ, सुन्नत उमर को तुम्हारे सामने बदला जा रहा है और तुम खामोश बैठे हो, और अली हमको नमाज जमात से रोक रहे हैं। और मैंने फिर कहा कि आलम तो हूं, मैंने उन लोगों को सिर्फ ये खबर दी थी कि ला जमात इन नवाफिल इन नहाबिदा, कि सुन्नत नमाज में जमात नहीं होती है, सुन्नत नमाज की जमात बिदअत है। तो ये कहा गया कि अली लोगों को नमाज जमात से रोक रहे, तो जो 18 या 19 या 20 बाद बातें मैं इस वक्त जरा जल्दी में कह गया इसलिए कि मेरा मौजू भी कुछ और फिर वो बातें अगर मैं जरा आराम आराम से कहूं तो चाहे मैं उस तरह के इशारे न करूं लेकिन आपकी हूं और आपकी मुस्कुराहटें वो जो है उसको भी मुतवज्जे कर देंगी जिसका जहन उधर नहीं जाएगा। तो मैं बहुत जल्दी जल्दी जुमले कह के आगे बढ़ गया। तो मौला कह रहे देखो एक मिसाल है, मैंने नमाज जमात से नहीं रोका, मैंने कहा कि वाजिब नमाजों में जमात कायम करो, सिर्फ इतना कहा कि सुन्नत नमाज में जमात बिदत है। तो ये नहीं कहा गया कि अली सुन्नत जमात से रोक रहे हैं, कहा गया अली जमात की नमाज के ही खिलाफ। और ये वो चीज कि यहां पे सिर्फ एक बात कह दी कि ये हो गया दुश्मनाने अहले बैत का तरीका। आखिरी जमाने में इमाम जमाना के खिलाफ और शियत के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा होगा उसमें भी यही बात की जाएगी। हम कहेंगे कुछ, हम कहेंगे तकैया वाजिब है, वो कहेंगे देखिए इनके झूठ बोलना जायज। हम कहेंगे कि मुता जायज है, वो कहेंगे देखिए इनके यहां जेना जायज। तो ये मौला के अपने जमाने में मौला के अपने कलाम से भी जिनको गलत इस्तेफादा करना है उन्होंने ये नारा बना दिया कि अली जमात नमाज से रोक रहे और मौला को कंप्लेन करना पड़ रही। अब बहुत ही छोटे लेवल पर, बहुत छोटा स्केल, कहां कायनात का मौला, कहां हम जैसे गुनाहगार, हमें भी इस किस्म के इतराजात का सामना करना पड़ता। ये कहा गया कि नमाजें पढ़ो ये वाजिब है, हिजाब करो ये लाजिम है, दाढ़ी रखो ये जरूरी है, गिना हराम है, शराब हराम है, सूद हराम है, ये सारी बातें कही गई। क्या कहा जाता, ये मोहब्बत अहले बैत के कायल नहीं। अरे इन दो चीजों में क्या रब्त है कि अगर कोई कहे नमाज पढ़ो तो इसका मतलब ये हुआ कि वो मुकस्सिरे शान अहले बैत। कहां इसका ये नतीजा निकला कि वाली की विलायत को नहीं मानता, कहां इसका ये नतीजा निकला कि वह इमाम हुसैन की आजादारी के खिलाफ है। लेकिन क्या होता यही नहीं कि इधर कोई अपने बिलमारूफ की बात आई, इधर कोई वाजिबात का तस्करा मिंबर पे हुआ, इधर किसी हराम का गुना बताया गया और सीधा जाके एतराज ये जड़ दिया गया ये अली की विलायत को नहीं मानते, ये हुसैन की आजादारी को नहीं मानते हैं। तो बहुत ही स्मॉल इसके मगर वो कौमें ये करें कि जिनके ऊपर इस तरह के हमले नहीं हुए तो समझ में आता है। हम जो 1400 साल से इसी जुल्म को बर्दाश्त करते आ रहे हैं कि हम कहते कुछ हैं लोग नतीजा कुछ निकालते हैं, जब हमें मौका मिलता है हम भी वही जुल्म करने लगते हैं। अब ये बात अभी याद इसलिए रोकी कि इमाम जमाना के हवाले से ये बातें अभी आगे आएंगी, मगर इस खुतबे का आखिरी जुमला मैंने पढ़ा तो पहला भी पढ़ू और दरमियान का एक जुमला इसलिए पढ़ू कि शायद हबीब इब्ने मुजाहिर के फजाइल बयान करने का अगर मौका मिला। अब मैं नहीं कह सकता, कभी वक्त मेरे हाथ से निकल जाता है, वीक डेज हैं, बच्चों को सुबह स्कूल जाना है तो मैं मजलिस किसी और चीज को सोच के आता हूं, कहीं और खत्म करना पड़ती। हबीब इब्ने मुजाहिर के फजाइल में जो एक बहुत अहम लफ्ज आता उसके लिए एक बीच का जुमला, सिर्फ तीन जुमले। मौला ने यह खुतबा शुरू कहां से किया, सबसे पहली चीज मौला की तमन्ना क्या थी, ख्वाहिश क्या थी, मुराद क्या थी। मौला ने कहा काश मैं ये कर सकता, लेकिन देखो तुम लोग मुझे ये भी नहीं करने देते कि अगर मैं मकाम इब्राहिम को उसकी असल मंजिल पे पहुंचा। और ये तमाम रिवायतों में एक मुत्तफका चीज सुन ली कि जुहूर के बाद जमाने का इमाम
जो सबसे पहली इस्लाह करे वो है मकाम इब्राहिम को उसकी असल मंजिल पे पहुंचाना। बहुत अहम चीज है कोई मकाम इब्राहिम, और बहुत ज्यादा इसकी इस्लाम के अंदर कोई सिग्निफिकेंस है कि इमाम जमाना का जितना जिहाद है सबसे पहला अमल जो है इमाम जमाना का वो है मकाम इब्राहिम को उसकी असली जगह पे पलटा। जन्नत से दो पत्थर आए, एक ऐसा कि बच्चा बच्चा जानता है कि काबे में हजरे अस्वद लगा, एक ऐसा कि बड़े बड़ों को नहीं पता कि मकाम इब्राहिम भी जन्नत से आया हुआ पत्थर। और अजीब बात यह है कि हजरे अस्वद का तस्किरा पूरे कुरान में कहीं नहीं, और मकाम इब्राहिम का तस्किरा एक नहीं बल्कि दो जगह पर बड़ी अहमियत के साथ। और फिर जैसा मैंने कहा कि जमाने के इमाम का यह जुमला कि सबसे पहला काम जो मैं अंजाम दूं, और ये मौला के उस खुतबे की पहली चीज है। आगे चल के अली ने बहुत सारी कंप्लेन दी, भाई यहां तक कहा कि मैं अपने भाई जाफर तैयार का मकान उनके वारिसों को नहीं दे सकता, आलम इस्लाम किसके ऊपर एहतजाज करे, कब्जा है। अब वो फदक छोड़े, फदक को एक सेंसिटिव इशू बना दिया, जाफर तैयार का मकान। जो लोग इस साल हज करके आए हैं या उमरा करके आए हैं उनसे पूछी, मस्जिद नबवी में आज भी जाफर तैयार के मकान की जगह कब्जा हो गए। मौला कह रहे हैं कि मैं उनके वारिसों को एक मकान, खाली एक मकान नहीं दे पा रहा हूं। और वो हुक्मरान भी थे जिन्होंने इराक और शाम का और मिस्र का खराज जरा सी बात पे खुश होकर किसी को नाजायज दे दी। तफसील मुझसे न पूछिए, मौलाना मौदूदी की खिलाफत और मुलुकियत के शुरू में पढ़ लीजिए। लेकिन बात मैं ये कह रहा हूं कि क्या हालात थे, लेकिन पहली चीज मौलाना मकाम इब्राहिम की तमन्ना की। मकाम इब्राहिम जन्नत से आया हुआ एक ऐसा पत्थर जिसे उसकी जगह से जब हटाया गया तो अहले बैत ने कहा कि ये वो जुल्म है जो हमारा वारिस सबसे पहले दूर करे। और जब मौला खिलाफत जाहिरी मिली तो खुतबे में इसका तस्किरा किया। अच्छा, अब ये तो सिर्फ ये बताने के लिए कि खुतबे का पहला जुमला क्या है, क्योंकि आखिरी जुमला पढ़ा, पहला नहीं पढ़ा, और बीच का एक जुमला। ये बीच का जुमला जो है ये कोई रब्त नहीं है मेरी अब तक की बातों, या तो मैं पूरा खुतबा पढ़ता कि सारी बातें आ रही हैं तो ये भी, और वरना फिर वो जो है कि पहला और आखिरी जुमला नहीं। ये खास वजह से कि हबीब इब्ने मुजाहिर के हालात और हबीब इब्ने मुजाहिर के हवाले से जब भी मैं मजलिस पढ़ता हूं तो एक जुमला जरूर कहता हूं कि आका हुसैन ने हबीब इब्ने मुजाहिर को जब अपनी फौज में बुलाया तो वो बुलावे में ही कुछ ऐसी बातें लिख दी जिससे ये पता चल रहा कि इमाम के लश्कर में शामिल होने का क्राइटेरिया क्या, क्योंकि वाहिद साहबी हबीब इब्ने मुजाहिर हैं जिनके अलग से उनके नाम के साथ हज गया। वैसे बसरे वालों के लिए इमाम के कासिद गए, कूफे वालों के लिए गए, लेकिन वो एक उमूमी पैगाम खास नाम ले, तो वहां ये वजह भी है कि सारी इंसानियत को छोड़ के खाली एक हबीब को क्यों बुलाया जा रहा है। एक मेयार, वही मेयार इमाम जमाना मांगेंगे। तो ये वाला जुमला जो है खुतबे के बीच का, ये इस हवाले से भी आगे चल के बहुत अहम जुमला बने। आज हबीब के हवाले से, लेकिन अगर मौका ना मिला तो लश्कर इमाम में हम कैसे शामिल हो उस हवाले। इमाम फरमाते, इमाम अली जरा देखिए क्या हालात थे उस जमाने में, तभी इमाम अली को ये वाली खिलाफत नहीं चाहिए थी जो लोग दे रहे हैं, फटी हुई जूती को सी रहे हैं और फरमा रहे हैं जो खिलाफत तुम दे रहे हो वो इस फटी हुई जूती से ज्यादा हक है, एक मरे हुए सड़े हुए कुत्ते से ज्यादा हकीर वो खिलाफत है जो तुम दे रहे हो। नहीं चाहिए अली को ये हुकूमत, फिर क्यों कबूल की, उसकी वजूहात उलमा बयान करते हैं और वो एक अलग मौजू है। अब जुमला ये कि अगर मैं चाहूं तब भी अमल नहीं कर सकता, काश मुझे मौका मिले कि मैं लोगों के वजू को रसूलुल्लाह के वजू के मुताबिक करूं, लोगों की अजानों को रसूलुल्लाह की अजान के मुताबिक करूं, लोगों की नमाज को रसूलुल्लाह की नमाज के मुताबिक करूं, और लोगों को मोजे पर मसा करने से रोकूं।
अब देखिए बहुत छोटा सा मसला है, छोटा सा फिकही मसला, मगर साथ में मैं ये भी बताना चाह रहा हूं आज इशारतन बाद में वजाहतन कि हमारी कौम का जो एक मिजाज बन गया कि मौलाना जरा बड़ी बड़ी बातें करें, दुनिया की सियासत के ऊपर गुफ्तगू करें, दुनिया के बड़े बड़े शहरों और मुल्कों में हमारे खिलाफ क्या मंसूबे बनाए जा रहे हैं, कुछ यूएनओ के लेवल की बात करें। क्या मिंबर इसलिए है कि मजाक का तरीका सिखाया जाए? और मौला वजू अजान और नमाज को वैसा वजू अजान और नमाज बनाने के लिए जो रसूलुल्लाह के जमाने की थी, इस तरह तड़प रहे हैं कि उस खुतबे में जो 19 या 20 बातें मौला ने बताई उनमें ये चार बातें खास अहमियत के साथ बताई, और खास तौर पर मौजू का मसा यानी वजू का तरीका बिल्कुल सही होना चाहिए। आप जाइए वजू खानों, अब लोग चेहरा धो रहे, हाथ धो रहे, धड़ाधड़ चुल्लू से पानी, धड़ाधड़ चुल्लू से पानी, एक चुल्लू के बाद शायद पानी डालने से वजू भी गलत हो जाए, इमाम खुमैनी और आगा सिस्तानी के फतवे। अब लोग कहेंगे कि मौलाना अब ये कोई बच्चों वाली बातें हमको बताना है, ये तो संडे स्कूल की ही बातें, तो संडे स्कूल में बच्चे भेजे कहां जाते हैं कि वहां पे उनको ये बातें बताओ, और वो नहीं भेजे जाते, बड़े हो जाते और फिर बात होती है कि नहीं कुछ बैन अवी सियासत की बात करें कि इस वक्त दुनिया के हालात क्या, वो भी बयान होते, ये भी बयान होते, और खास किस वजह से कि मौला की तमन्ना सुनिए कि काश मैं ये सारी तब्दीलियां खत्म करके इन इबादतों को रसूलुल्लाह की इबादत के मुताबिक कर देता। अच्छा, अब जैसा कि मैंने कहा कि हुकूमत इमाम में शामिल होने की ये बहुत अहम शर्त है, मगर इसका बयान अब आगे चलकर आएगा, अभी तो जो बात कल चल रही, मगर मैंने ये भी एक जुमला अर्ज कर दिया कि कल की मजलिस के बाद एक सवाल बहुत किया गया, और वो ये सवाल के मौलाना वो क्या खाने काबा था जो हजरत इब्राहिम ने बनाया। अच्छा, ये बात मैं बता दूं कि मौला ने इस खुतबे में खाने काबा को ठीक करने की बात नहीं की, सिर्फ मकाम इब्राहिम जो खाने काबा से इस वक्त भी बाहर है और जो जमाने का इमाम इसको अपनी जगह पलटाएगा तब भी ये खाने काबा से बाहर ही रहेगा, तो मकाम इब्राहिम का खाने काबा से कंस्ट्रक्शन से या उसके नक्शे से कोई ताल्लुक नहीं, क्योंकि रसूलुल्लाह खाने काबा के बारे में हजरत आयशा से उतने स्ट्रॉन्ग अल्फाज में इरशाद फरमा चुके हैं जो कल आपने सुने अल्फाज। तो मौला ने खाने काबा की बात नहीं, मौला का जुमला यह था, दूसरा जुमला कि क्या मैं अगर यह चाहूं कि रसूल की मस्जिद को मस्जिद नबवी को अपनी असल पर पलटा दूं तो यह क्या कर सकता हूं? ताकत के एतबार से कर सकते हैं, हुक्म खुदा की ताकत, मसला की ताकत का होता तो मस्जिद नबवी भी गलत है, पूरी गलत नहीं, नऊज़ु बिल्लाह गलत फहमी ना हो, जो रसूलुल्लाह ने जिस अंदाज से बनाई उसके मुकाबले में तब्दीली, रसूलुल्लाह खाना काबा की तब्दीलियां खत्म करने की तमन्ना कर रहे, मौलाए कायनात मस्जिद नबवी की तब्दीलियां खत्म करने की बात कर रहे, मगर ये दोनों मौजू ऐसे कि टोरंटो शहर में या मेहदी सेंटर में बैठ के बयान करने का मजा ही नहीं। यह है कि जब हम लोग हज और उमरे पे जाते हैं, मदीना शहर में बैठे हैं मस्जिद नबवी सुबह दोपहर शाम रात चारों मरतबा देखते हैं, फिर अगर मजलिस में बयान आ रहा हो तो समझ में आता, यहां उनके लिए भी समझना मुश्किल है जो 2 साल या 3 साल पहले गए, और यही खाने काबा का मसला। तो मैं माजरत करके आगे बढ़ता हूं, ये तो सिर्फ मैंने 2 जुमलों की जहमत दी कि आखिर मौलाना आपने 3-4 मरतबा कहा कि इमाम जमाना खाने काबा को अपने दादा हजरत इब्राहिम के नक्शे पर बनाएंगे तो वो क्या नक्शा हो, और उसी से मुताल्लिक एक सवाल और आ गया कि क्या अगर खाने काबा को दोबारा बनाया जाए तो 3 दिन में बन सकता? मैंने यही जुमला कहा था ना कि इमाम मक्के में सिर्फ 3 दिन रहेंगे, जो तब्दीलियां करना है वो कर ले और फिर वहां से आगे बढ़े, तो क्या ये मोजिजे से होगा? नहीं, अगर मोजिजों के जरिए से दुनिया में तब्दीलियां लाना होती तो इमाम जमाना तक इंतजार की जरूरत नहीं थी, मौला अली के जमाने में ही ये सारी तब्दीलियां आ जाती, ना इस्लाम मोजिजे से फैलता है ना माशरे की खराबियां मोजिजे से खत्म की जाती, मोजिजा नहीं तो फिर 3 दिन चले। अल मेहंदी के प्रोजेक्ट को कई साल लग गए,
समझ में आ रहा है कि लोग डोनेशन इतने नहीं दे पा रहे हैं, आजकल कोई इकोनॉमिकल प्रॉब्लम होगा, कोई क्राइसिस आया हुआ होगा, कुछ इस किस्म के मसले होंगे, तो इमाम जमाना को कौन से ऐसे फंड से जमा करना है कि हर मजलिस के बाद अपील की जाए, सिर्फ इसलिए कि पता है कि कल तक भी कुछ नहीं होगा तो कल फिर अपील करना। वो तीन दिन के अंदर इमाम खाने काबा कैसे बना सकेंगे? हमारी मस्जिदें 3 साल में बने या 10 साल में तो समझ में आता, तो इसके अंदर वही मैंने कहा बात बहुत लंबी होगी। जब इमाम आएंगे, मदीने की मस्जिद मुकम्मल तौर पर टूट चुकी, दुश्मनों ने तोड़ी है मगर टूट चुकी, उसे दोबारा बनाना इमाम के लिए बहुत आसान भी होगा, कोई प्रोटेस्ट भी नहीं होगा, क्योंकि मस्जिद है ही नहीं। खाना काबा इमाम के जुहूर के मौके पे टूटा हुआ नहीं। हां, बाज रिवायतों में एक लफ्ज आया कि इमाम से पहले एक बार और खाना काबा पे हमला, डायरेक्ट काबा पे हमला होगा और काबा टूटे। हज्जाज इब्ने यूसुफ तोड़ चुका और उससे पहले हसीन इब्ने नमीर यजीद के जमाने में तोड़ चुका, लेकिन खुद आखिरी जमाने में जुहूर के वक्त नहीं, जुहूर से खासा पहले। और यह भी एक अजीब लफ्ज आया, इस लफ्ज की तशरीह मैं पाकिस्तान में कर सकता हूं, इंडिया में कर सकता हूं, यहां नहीं कर सकता, ये हालात दुनिया के हो गए। इमाम ने फरमाया कि एक, अब ये तौहीन की नियत से लफ्ज नहीं कह रहा, टाइम नहीं है मेरे पास, आज का मौजू तो देखिए शुरू भी नहीं हुआ और तकरीर का वक्त खत्म होता नजर आ रहा, ये कैसे पता चला मुझे आपके चेहरे देखकर, तो खैर खुलासा ये कह रहा हूं कि अभी मौजू शुरू भी नहीं हुआ तो वक्त नहीं है, इसलिए जल्दी की वजह से ये लफ्ज कह रहा हूं, ये तौहीन आमेज लफ्ज भी बनता है। इमाम ने फरमाया काले रंग का एक इंसान जिसका अफ्रीका से ताल्लुक, बराह रास्त ताल्लुक है कि उसके बुजुर्गों का ताल्लुक था कि क्या था, अब बिलाल हबश हबशा के थे लेकिन हबशा से नहीं आए थे, उनके दादा या परदादा गिरफ्तार करके लाए गए थे। तो खुलासा यह कि इमाम ने फरमाया जुहूर से पहले जो काबा टूटेगा वो उनके हाथों टूटेगा। अब ये एक रिवायत में एक निशानी आ गई और एक अजीब लफ्ज के साथ इसकी वजाहत इमाम ने की, अब वजाहत का वक्त नहीं है मेरे पास, वो लफ्ज यह है कि मैं, इमाम फरमा रहे कि मैं देख रहा हूं कि एक हबशी काबे की छत पर बैठकर शराब पी रहा। यहां से यह बात शुरू हुई कि पहले काबे की अच्छी तरह से तौहीन होगी, अब काबे की छत पे शराब तो हमें और आपको चौंका देने वाला अमल, काबे की दीवारों पे गाने वो तो हमारी और आपकी जेबों से भी बुलंद होते हैं। खैर, अब वो एक अलग बात है, हम जो करें वो गलत काम कोई थोड़ी होगा, कोई ना कोई उसका जवाब जरूर होगा, कोई कुरान की आयत होगी, कोई हदीस होगी, लेकिन मैं ये अर्ज कर रहा हूं कि जिसका इंसान आदी हो जाए, वो चाहे कितना ही बड़ा गुनाह क्यों हो वो गुनाह लगता ही नहीं, और जिसका आदी ना हो वो चाहे जायज काम भी क्यों ना हो उस पर भी लोगों को एतराज हो जाता। कराची के वो साहिबान ईमान जो बहुत, यानी मेरी उम्र के, जुलूस के दरमियान नमाज का वक्त आ गया, नमाज पढ़ना इस पर एतराज हो रहे थे, वाजिब काम क्योंकि एक नई बात, अब कोई एतराज नहीं करता लेकिन कह रहा हूं नई बात, और जो गुनाह हम कर रहे हैं चाहे वो उससे छोटा गुनाह ना हो लेकिन वो बड़ा अजीब लगता, ये जहन में रखिए। लेकिन वही बात कि आज का मौजू कुछ और है, गर्क लफ्ज शराब आज के मौजू में एक जुमले की हद तक आने वाली है, अगर मैं वक्त के अंदर उस मंजिल पे पहुंच गया जो मैंने सोची है, तो इमाम फरमा रहे हैं कि काबे की छत पे शराब पी जाए और उसके बाद काबे को तोड़ा जाए। अब इसके अंदर सऊदी अरब के मकामी हालात को जानने वाले एक और एंगल से इस हदीस पे गौर करें, सऊदी अरब के अंदर अफ्रीका से नस्लों पहले माइग्रेट करके आने वाले कई कबीले, और इस वक्त जो आले सऊद के खानदान के खिलाफ मूवमेंट चल रहे हैं जो हमारे सामने आ ही नहीं रहे, हमें ज्यादा से ज्यादा खबर मिल रही है ईस्टर्न प्रोविंस की, जहां पे शियान अहले बैत का कत्लेआम हो रहा, ये भी गनीमत कि वो हालात तो हमको मालूम, लेकिन इसके अलावा भी सब जगह हालात ठीक नहीं, वापस के इख्तलाफ, तो वो कौन से कबीले हैं जो बहुत नुमाया इसके अंदर,
पैगंबर की एक हदीस थी ना कि आखिरी जमाने की एक बहुत अहम निशानी है खुरासान से काले रंग के झंडों का आना। चुनाचे हर इस टाइप का मूवमेंट, जैसे ये दहश का है, आईएसआईएस, ये जो मूवमेंट है झंडे काले हो, पहले काले रंग पे कितना एतराज था, काले आलम पर कितना एतराज था, कितने लोगों के निकाह इसकी वजह से टूट गए, तो जब निकाह टूट गए तो उनकी आगे की नस्लें क्या हुई, ये तो खैर वही लोग बताएंगे। लेकिन अब काला रंग काले झंडे बहुत अहम पहचान बनाई। गर्चे ये भी वही पुरानी बात है, बनु अब्बास को जब हुकूमत मिली तो मंसूर ने बनु अब्बास का ऑफिशियल कलर ब्लैक करा दिया इन्हीं हदीसों की वजह से। तो अब ये काला झंडा, लेकिन मक्के की सरजमीन पर काले रंग की एक कौम का कब्जा होना, अब ये कहां से, कोई अफ्रीकन कौम इतनी ताकतवर हो जाए? इस वक्त सेंट्रल अफ्रीका में जो मुसलमानों पे जुल्म हो रहे हैं, वही बात यह है कि इतनी जगह जुल्म हो रहा है, किस किस को याद करें। अब देखिए बर्मा इस वक्त बिल्कुल जहन से निकल गया कि वहां पर क्या हो रहा, इंडोनेशिया और मलेशिया बहुत पीछे हमारे जहन में चले गए, हमारे सामने बहरीन है, हमारे सामने सीरिया है, हमारे सामने सऊदी अरब का ईस्टर्न प्रोविंस है, हमारे सामने पाकिस्तान है, लेकिन ये सारी जगह दूसरी तरह सऊदी अरब के दूसरे इलाकों में। अब ये हदीस और जो वहां के हालात जानते हैं, शायद मौका मिले तो आगे वजाहत करूं, आज मौका नहीं, लेकिन ये बात सारी कहां से चली, आप चकरा जाते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब तक तो अल्लाह ने इतनी मुझे ताकत दी है कि मुझे याद रहता है। बात चली ये थी कि इमाम जब आएंगे तब काबा नहीं टूटा होगा, उससे पहले एक बार टूट जाएगा, और किस कौम के हाथ टूटेगा ये नहीं बताया कि कोई अफ्रीकन कौम है, कोई वेस्टर्न ऐसी ताकत है जहां की फौज में ऐसे रंग के सिपाही हैं, या खुद सऊदी अरब का कोई लोकल कबीला। मगर फिर वो टूट के दोबारा बन जाएगा। खाना काबा ज्यादा दिन टूटा नहीं रह सकता है, क्योंकि ये रेवेन्यू या आमदनी का बहुत बड़ा जरिया, तो जो भी इसे तोड़ेगा फिर पैसे कमाने के लिए इसको बनाए। और यही वजह है उस तब्दीली की जो खाने काबा में हजरत इब्राहिम के बाद हुई, यही वजह। खाने काबा वो नहीं है जो इब्राहिम के जमाने में, जब इमाम आएंगे तो काबा इसी तरह का बना हुआ हो, इमाम उसको तोड़ के नए सिरे से नहीं बनाएंगे कि आप कहें कि या तो ये तीन दिन को बढ़ाइए मौलाना, इतने दिन में तो नहीं बन सकता, या फिर मोजिजे को बीच में लेके आइए, मोजिजा भी नहीं ला रहे, आप कह रहे हैं आम अंदाज से बनेगा तीन दिन, तो वो तो बना हुआ, सिर्फ वो जो अमेंडमेंट उसके अंदर हुई है उसको खत्म करना। अब वो सब बयान करने का वक्त नहीं है, कभी मौका मिला और आपकी खिदमत मक्के में करने का मौका मिला तो ये चीज वहां पर आप ज्यादा मजे से सुनेंगे, अभी भी पता नहीं इतनी देर आपने कैसे सुन ली। लेकिन मसा ये कराची होता तो आधा मजमा उठ के जा चुका होता, अपने ट्रक पर बैठकर आगे रवाना हो चुके होते, ट्रक के लग से कुछ लोग समझ गए कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, जो नहीं समझे वो छोड़ दे। तो खुलासा ये है, क्या हो भाई, खाने काबा के दरवाजे को निकालना, इब्राहिम ने काबे में कोई दरवाजा नहीं रखा था, खुला काबा था, जिसका दिल चाहे आ जाए। तो दरवाजा निकालने में कितनी देर लगती है, तीन दिन भी गालिबन बहुत ज्यादा, तीन घंटे भी बहुत है। दूसरा दरवाजा बनाएंगे काबे में, वो भी खुला दरवाजा खाली, आर्च नुमा, कितनी देर लगेगी, थोड़ी सी ईंटें तो हटाना, हर काम इमाम अकेले भी नहीं करेंगे, 10,000 का तो लश्कर इमाम का खुद ही पहुंच चुका है, 10,000 आदमी लगाइए, ये दरवाजा निकालना, ये ईंटें निकालना, छत को हटाएंगे, छत को हटाने में अब ये इतनी बड़ी वर्क फोर्स और इतनी मामूली तब्दीली। हाँ, सिर्फ जो ये करेंगे कि काबे का जितना हिस्सा बाहर रह गया, ये कहा गया कि ये भी अल्लाह का एक एहसान है साहिबान ईमान पर, कि दो जगह जाने के लिए मोमिन बहुत तड़पता, एक खाने काबा के अंदर, एक मस्जिद नबवी में शहजादी के हुजरे के अंदर, और ये दोनों जगह इस तरह से आजकल बंद कर दी गई कि अगर आप इन जगहों पे जाना चाहें तो आपको इसके लिए कोई डिक्टेटर बनना पड़ता, लोगों का खून बहाना पड़ता है, लोगों के गर्दन पे मुसल्लत होना पड़ता है, तब आप पाकिस्तान के साबिक सदर की तरह कह सकते हैं कि अल्लाह ने मुझे इतनी मरतबा काबे में जाने की सआदत बख्शी। अल्लाह ने नहीं बख्शी, अब्दुल्लाह ने बख्शी। खैर, तो खुलासा यह है कि अब हम और आप अफसोस करके रह जाते, नहीं अफसोस ना करें, अल्लाह की रहमत है,
दोनों जगहों का एक हिस्सा इस तरह से जरी के बाहर रह गया है कि आज भी हर मोमिन जा सकता है, तो अब वो हिस्सा काबे का, मेरा मौजू काबा, मस्जिद नबवी को भी मिला लिया तो बात बहुत लंबी हो जाएगी। तो काबे का जो हिस्सा बाहर रह गया, वो आज भी जब रश ज्यादा होता है, सऊदी हुकूमत ने वहां पर दो दरवाजे लगा दिए, दरवाजे बंद कर देते हैं, तो काबे का वो हिस्सा जो है वहां आम आदमी नहीं जा पाते, लेकिन वो इमाम वही जो दरवाजे वहां दीवार बना देंगे, छोटी सी दीवार, 3 फीट की दीवार, 3 फीट की दीवार बनाने में कितना टाइम लगता, मुझे नहीं पता, मैंने कभी कनाडा में काम नहीं करवाया, लेकिन इतनी स्लो तो यहां पे नहीं होगी लेबर कि वो चंद घंटों में ये 3-3 फीट की छोटी सी दीवार ना बना सके। ये तब्दीलियां खाली जो इमाम जमाना को करना है, तब काबा। अब ये आखिरी जुमला कह के मौजू को आगे बढ़ा, तब काबा 4 कोनों के बदले में 2 कोने का हो जाएगा। काबे का वही हिस्सा काबे से मिला देंगे जिसमें जाने के लिए खास तौर पर औरतें बहुत तड़पती, क्योंकि पहले सुनी सुनाई बात थी, अब इतने खानदानों में ये चीज तजुर्बे में आ गई कि औलाद का अगर किसी का मसला हो तो वो उस गोल दीवार में जाके दुआ मांगे हजरत हाजरा के वसीले, देखें कि उसका ये मसला कैसे दूर नहीं होता। तो इस कसरत के साथ खवातीन वहां पे जाती कि अब वाकई 2 रकत नमाज पढ़ना औरतों के लिए मुश्किल होता। हमारे काफिलों में वो खवातीन थी जो 3-3 दिन वहां बैठ के आई कि हम तो यहां से औलाद लेके जाएंगे। खैर, तो उसको इमाम काबे से मिला दे, और वो ईसा काबे से बाहर क्यों रह गया कि जब काबा कुरैश ने बनाया तो उस वक्त एक शर्त लगाई कि सिर्फ माले हलाल से बनेगा, माले हलाल कम पड़ते, तो कहा कि जितना है कम अज कम उतना तो बना दो, बाकी बाद में देखें। और बात तो कभी नहीं आती, आप में से भी जो लोग कहते हैं कि खुमस बात कल से निकाले, वो कल कभी नहीं आई, नमाजें कल से शुरू करेंगे वो कल कभी नहीं आएगी, दाढ़ियां कल से रखेंगे वो कल तो कभी नहीं आने वाली, ये काबा कल बनाएंगे वो कल फिर कभी नहीं आई। लेकिन क्या तब्दीलियां इमाम खत्म करके दादा इब्राहिम के नक्शे पे ले जाएंगे? बहुत जल्दी जल्दी मैंने 4-5 चीजें तो बता दी, और ये है कि काबे के दरवाजे को जमीन के लेवल पे ले आएंगे, ये सारे कामों के लिए 8-10 घंटे भी बहुत, 3 दिन तो खैर बहुत ज्यादा होते हैं। अब ये रखिए एक तरफ, लेकिन काबे की ये तब्दीली जो इमाम के जिहाद का पहला हिस्सा हो, इसके बाद असल जिहाद तो इसके बाद शुरू होगा जब सुफियानी जैसे जालिम खूंखार का खात्मा करना, और सुफियानी का कोई ताल्लुक सीरिया से नहीं, सीरिया में हुकूमत है लेकिन सुफियानी का कोई ताल्लुक सीरिया से नहीं, और उसकी फौज भी सीरिया की फौज नहीं है। 3 साल पहले भी मैंने इशारतन इसी अशरे में, पहले अशरे में बताया, उसका साथ देने के लिए मराकश से लेके हिंदुस्तान तक से लोग आएंगे, ये रिवायतों में, अहले हिंद और अहले सिंध, पहले पाकिस्तान नहीं था अहले सिंध, और अल मगरिब, ये सब लोग उसकी फौज में आएंगे। अब जो तस्वीरें आप मीडिया में देखते, चाहे वो सीरियन फ्रीडम फाइटर के नाम से पहली तंजीम हो या दाश के नाम से दूसरी तंजीम, उन सब का अगर आप ट्रेस करें ताल्लुक उन्हीं इलाकों से, तो अब ये बड़ा खतरा बनेंगे इमाम इनका मुकाबला करने जाए, इन्हें शिकस्त देकर फिर लश्कर इमाम में बगावत हो जाएगी, लश्कर इमाम में बगावत, और लश्कर इमाम में 2 दफा बगावत होगी, ये याद रखिए। एक सुफियानी तक जाने से पहले वो अकीदे की बुनियाद पे बगावत होगी, लोग इमाम के अकीदे से अपना इख्तिलाफ जाहिर करें, ये अकीदा हमें कबूल नहीं। बहुत लंबी बात हो रही है इसलिए मैं बहुत मुख्तसर अब जुमले कह रहा हूं, ये बगावत है सुफियानी तक पहुंचने से पहले, इन बागियों का खात्मा होगा, इमाम पहुंच गए सुफियानी, सुफियानी का खात्मा जब हो गया तो दूसरी बगावत लश्कर इमाम में होगी जिसकी वजह से दज्जाल आएगा, सुफियानी अकीदे की वजह से, लेकिन सुफियानी नहीं, सुफियानी से पहले, अलबत्ता खुद सुफियानी भी अकीदे का दुश्मन, वो सिर्फ नाम पर लोगों को मारा करे। अब पूछिए कराची में वालों से, कितने मोमिनीन कराची में मारे गए, वो अपनी जगह गैर मोमिन मारे, क्यों? नाम उनका मोमिन हो जैसा, खाली नाम की बुनियाद पर। आज भी पूरे मिडिल ईस्ट के अंदर आप देखिए, आपके पास तो कैनेडियन पासपोर्ट है, आप आराम से निकल जाते, कितने वीजे सिर्फ इसलिए रिजेक्ट होते हैं कि नाम अली, नाम हुसैन, नाम हसन है,
जाफरी है, नकवी है, आप जी खैर। तो खुलासा ये कि सुफियानी की बहुत मशहूर पहचान, ये तो मुझे मालूम है कि आपने कम से कम 100 दफा तो ये सुना है पिछले 8-9 सालों में। मगर सुफियानी के बाद जो लश्कर इमाम में बगावत होगी, सुफियानी का मतलब यह है कि एक तो इस्लाम को इतनी बड़ी कामयाबी मिली, और दूसरा यह कि हजरत ईसा चौथे आसमान से उतर के आ चुके, जुहूर की आखिरी निशानी पूरी हो गई। रिवायतों में है कि जुहूर की सारी निशानियां इमाम से पहले हैं, एक निशानी इमाम के बाद, और वो हजरत ईसा, वो भी आ चुके, और फिर लश्कर इमाम बागी हो। अब क्यों बागी हो? अब इसलिए बागी होगा जो मेरा कल का मौजूद है। कामयाबी के बाद क्या होता है? आदमी माल गनीमत लूटने के लिए दौड़ पड़ता है। सुफियानी और सुफियानी के चाहने वाले मारे गए। ये सब लोग कोई फकीर या भिखमंगे नहीं थे, इनके टॉयलेट्स के अंदर इनके लोटे तक प्योर गोल्ड के बने हुए। जो शाह ईरान के महल आपने देखे, जो सद्दाम के महल आपने देखे, जो कज़ाकी के महल आपने देखे हैं, अब ये दौलत और इतनी दौलत घर बैठे हाथ आ रही, और इमाम पाबंदी लगा रहे हैं। खबरदार, ये जुमला होगा इमाम कि अगर किसी ने घास का एक तिनका भी इन घरों से उठाया है तो इसे वापस कर। और यहां ये साहिबान ईमान लश्कर ईमान में शामिल हुए तो ये तवक्कोआत के साथ कि कामयाबी के बाद, बाकी तो ठीक है कि अकीदा है और इमाम का साथ देना है और इस्लाम का साथ देना, कम से कम ये चीजें तो हमको मिले जो इतने सालों तक हमने मुश्किलात में गुजारे। आखिरी जमाने में साहिबान ईमान के लिए रोजी भी मुश्किल हो, खुदा ना करे कि वो जमाना आए, लेकिन रिवायतों में उसका तस्किरा है कि जो मैं रिवायतें अगर पढ़ूं और फिर उसकी तशरीह करूं तो बहुत वक्त चाहिए। खुलासा, ये लोग मोमिन को जॉब नहीं दें, लोग मोमिन के साथ बिजनेस करने को तैयार नहीं हो। फाके इसलिए नहीं आएंगे कि आदमी जो है वो काहिल है, कामचोर है, निखट्टू है, काम नहीं करना चाहता। हाईली क्वालिफाइड इंसान है, लेकिन लोग कहेंगे नहीं जाना इसके पास। पाकिस्तान में अभी भी ऐसा माहौल है ना, वाकान मैं जाती तौर पे जानता हूं कि सर्जरी के मौके पे पता चला रिजवी साहब सर्जरी करें नहीं करवाना, वो गुर्दे में तो लोग इस वक्त फंसे हुए हैं, लेकिन उसकी भी तैयारियां हो रही। तो खैर, खुलासा ये बिजनेस नहीं करना। वो जमाना आएगा कि वो साहिबान ईमान भी जिनकी अपनी किसी किस्म की कोताही नहीं, और अब इमाम आ गए और अब हुकूमत कायम हो गई और इमाम ने ये पाबंदी लगाई, तो मानने वाले मानेंगे इमाम तो बहुत ऊंची शख्सियत। यानी ये जुमला भी इमाम की तौहीन है। जब सद्दाम का खात्मा हुआ और इराक में भी ये माहौल बनाना, वही साहिबान ईमान जिन्होंने सद्दाम के इतने मजालिम सहे और लूटमार शुरू हुई और आयतुल्लाह सिस्तानी का हुक्म आ गया, फतवा नहीं हुक्म, जो चीज जहां से उठाई गई थी वहीं वापस जाके रख, तो किस तरह से ये मंजर दुनिया ने देखा। मरजैयत की ताकत हमेशा सांप लौट जाता है कि इतने सालों हमने इतनी मेहनत की, इतना प्रोपेगेंडा किया, नौजवानों के जहन में इतना जहर भरा, फिर एक मरतबा वक्त आया तो ये लोग अपनी असल पे आ गए। जो लोग इस साल 15 शाबान को इराक में थे और आयतुल्लाह सिस्तानी का हुक्म आ गया कि दाश का मुकाबला करने के लिए वो एक तफ्तीश के साथ हर आदमी अपने घर से निकले, क्या उस वक्त का माहौल बन गया था नजफ और कर्बला? यानी दुश्मन यकीन ना आए कि फिर वो हमारी मेहनत कहां चली गई जो 20 साल से हम कोशिश कर रहे हैं मरजैयत का खात्मा, मरजैयत के खिलाफ जहर, मरजैयत के खिलाफ जहनों के अंदर इतने एतराजात, एक सिर्फ एक हुक्म आया और इस तरह लोग मरने के लिए घरों से निकले। उन्हें क्या मालूम कि शिया किस चीज का नाम है जिसने हुसैन का नाम जबान पे जारी कर लिया है, मौत उसके लिए कभी कोई मसला ही ना रही, मगर मर्जे के कहने पर ये जान की बात थी। और 10 साल पहले जब सद्दाम के खात्मे पे इराक में लूटमार हुई थी और कहा था जो चीज जहां से उठाई गई है वहीं जाके रख, तो किस अंदाज से रातों रात लोगों ने ये मंजर देखा। अच्छा, ये चीज कोई नई नहीं, 79 में जब हजरत इमाम खुमैनी रिजवानुल्लाह अलैह ने मरजियत की ताकत इस सदी में पहली बार दिखाई इस शान के साथ, तो वहां भी यही
सिर्फ एक जुमला इमाम खुमैनी का, आज रात कोई आदमी अपने घर में नहीं ठहरे, हर एक के लिए घर में ठहरना हराम, मर्द तो मर्द औरतों के लिए। वो रात है कि जिसकी अगली सुबह को इसीलिए इंकलाब आ गया। तो क्या मंजर था पूरे ईरान। हम तो पहला सवाल ये करते कि हम आपका बहुत एहतराम करते हैं, लेकिन पूरी रात हमने उसूल काफी छान मारी, हमें कोई हदीस नहीं मिली इस हवाले से जिसमें ये कहा गया हो इमाम ने यह फरमाया। हम हदीस ही ढूंढते रहते और वहां पे शाह ईरान जो है वो अपने मंसूबे पे अमल करके कामयाब हो जाते, लेकिन नहीं। जिनको जमाने में भी मर्जियत की अजमत का एहसास, दुनिया को ऐसे इमाम नहीं मिले जैसे हमें नायब इमाम मिले। तो उस वक्त भी यही मंजर था, और आखिरी जमाने में जब इस्फहान शहर बहुत अहम शहर, घर में खाने के लिए रोटियां नहीं थी, तो जब तक कि शाह की सावाक और आर्मी पूरी ताकत में थी सब खामोश, लेकिन जब ये जिहाद शुरू हुआ तो पहला काम ये किया गया, जो गल्ले का बड़ा वेयर हाउस या गोदाम था उसमें लोगों ने हमला किया, जिसके पेट में रोटी नहीं, जो भूख से तड़प रहा, और वह गल्ला लूट के गए। उसी वक्त इमाम खुमैनी नजफ में है अभी, लेकिन जो शियत के पास अपना एक मीडिया है, उस वक्त इंटरनेट वगैरह मोबाइल वगैरह ऐसी कोई चीजें नहीं थी, उसी वक्त इत्तला मिली, उसी वक्त हुक्म आया, फतवा नहीं, गंदुम का एक दाना भी उठाना हराम है, एक मुट्ठी आटा लेना भी हराम है, जिसने चाहे उसके घर में फाके क्यों ना, ये गल्ला लूटा है वापस ले जाके रख। तो पता चला कि मैं ये बतौर मिसाल कह रहा हूं कि 500 टन गल्ला लूटा गया, 600 टन वापस आ गया। क्यों? हर आदमी एहतियातन थोड़ा ज्यादा लेके आया, कि लूटमार के वक्त कोई तोल तोल के तो नहीं ले जाता ना कि कितने किलो ले जा रहे, जितना हाथ में लगे वो सब लेके जाओ, शायद हमने थोड़ा सा ज्यादा उठाया हो। ये मर्जियत की ताकत देखी तो 30 साल काम किया गया मर्जियत के अगेंस्ट, हर तरह संजीदा भी और इंतहाई नॉनसेंस किस्म का काम। अब संजीदा काम क्या, दो दिन पहले जुमला मैंने कहा था, वो एक 3 दिन पहले, वो सिर्फ एक पहलू था वो, और ये इसीलिए याद कीजिए, मैंने जुमला कहते वक्त 3 बार कहा था कि ये कोई शिया नहीं कह रहा, ये गैर शिया अपने एतबार से बात कर रहा, इब्ने अबिल हदीद मोतजली का उस्ताद। ये फदक इसलिए दावा नहीं माना कि इसके फौरन बाद खिलाफत का दावा ना कर दिया जाए, लेकिन हमें पता है कि एक और बहुत बड़ा मकसद था कि अहले बैत को माशी एतबार से इतना कमजोर करना। वो कायनात जिनके सदके में पल रही हो, फिजा खाली सोने का टुकड़ा लाए तो मौला दिखा दें कि मेरे इशारे पे सोने का दरिया बहने लगता है, ये चीजें उनके लिए क्या हैसियत रखती हैं? दुश्मन तो अपने जहन से सोचता है ना कि अगर इनके पास फंड्स न रहे तो ऐसे इमाम के पास कौन जाएगा, एक तरफ तरमाल मिल रहा है, एक तरफ फाके हैं, और ऐसे ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड मुसलमान थे भी जो कहते थे कि नमाज अली के पीछे पढ़ता हूं क्योंकि नमाज का मजा वहीं आता, और खाना खाने माविया के दस्तरखान पे जाता हूं, खाने का मजा वहीं पे आता, थे भी ऐसे स्ट्रेट फॉरवर्ड मुसलमान। लेकिन फदक का एक बड़ा मकसद यह था, आज मर्जियत पे तो डायरेक्ट अटैक है और एक इनडायरेक्ट खुमस। देखिए इस वक्त मर्जियत के साथ सबसे ज्यादा सेंसिटिव इश्यू खुमस, खुमस क्यों दें, कहां लिखा है खुमस, कुरान में भी तो माले गनीमत में खुम्स है, ये कारोबार और जॉब और इसमें कहां से निकल आया खुम्स, और अगर है अब दूसरा इससे तो इमाम जमाना ने अपनी गैबत में शियों पे खुम्स माफ कर दिया, फुल हदीस के अंदर ये आया है। अच्छा जब इसके भी जवाब मिले तो तीसरा इससे, अगर है भी खुम्स और माफ भी नहीं है तो आखिर मर्जे ही को क्यों दें, जहां जहां खुम्स खर्च मर्जे करेगा वो हम भी जानते हैं भाई, फुला सेंटर को अगर वो इजाजत दे रहा है तो हमको भी पता है, हम डायरेक्ट भी जाके दे सकते हैं मुख्तलिफ तरीकों से। कुछ मोमिनीन पहले ही एतराज पे ढेर हो जाते हैं कि हाँ वाकई ये बात तो सही है, कुरान में तो खुम्स खाली माले गनीमत के लिए आया, वो वहीं खत्म, चैप्टर क्लोज, आगे उनको बात ही नहीं करना। कुछ जिनको थोड़ी बहुत अरबी पता है और थोड़ी समझ है उनके पास, कहा कि नहीं वो कुरान से तो साबित है, लेकिन बहरहाल वो इमाम ने माफ कर दिया, सबके जवाब दिए गए, तो अपनी मर्जी। ये सबका मकसद क्या, मर्जियत के बाद जाहिरी एतबार से एक बड़ी ताकत ये खुम्स है, वो कौन सा अपनी जात पे खर्च करते हैं,
आज भी जाके उनके मकान देखिए। आप ही के कनाडा का वाकया है, मैं पढ़ना भी नहीं चाहता, टाइम भी नहीं। वो कहते हैं कि जी मैं हक की बात करूंगा, अगर मुझे $1,00,000 सालाना, ये भी इसको बात को भी 15 साल हो दिए जा। और आगा कहते हैं कि चलो $50,000 हम देते हैं, तुम्हारी सलाहियतें इस्तेमाल हो। ना नहीं, 1,00,000 से कम में तो मेरा खर्चा 15-20 साल पहले की बात, क्रेडिट क्रंच जब शुरू भी नहीं हुआ। मजबूर होकर मर्जी अपनी अबा खोलता है और कमीज दिखाता है जो फटी हुई अंदर, कि मैं तो फटी हुई कमीज के अंदर जिंदगी गुजार रहा। ये वो आबा जो अपने उस्ताद आगा खुई के इंतकाल पे मैंने पहनी है, और अब तक इतने साल नई आबा मैंने नहीं खरीदी इस एतबार कि मेरा पैसा नहीं। तो कौन सा, उनके घर भी आपने देखे, उनका लाइफ स्टाइल भी देखा, कौन सा। लेकिन उस रोकने का मकसद यह है कि मर्जियत को इस तरह से कमजोर किया जाए। जो अहले बैत के बारे में तो जुमला गलत है कि जी अगर फदक की दौलत रुक गई या दिरहम और दीनार रुक गए तो इमाम मासूम के करीब कौन आएगा और वो इमामत कैसे चलाएंगे। लेकिन मर्जे तो जाहिरी मोजिजे तो नहीं दिखाता, उसको तो ये जाहिरी वसाइल चाहिए। अब ये सारे हथियार इस्तेमाल हुए, उसके बाद भी देखा कि 32 साल गुजर गए, 30, 34, 35 साल, फिर एक मर्जे ने हुक्म जारी किया, उसी शान के साथ लोगों ने अमल किया जैसे इमाम खुमैनी के हुक्म पे अमल किया। हम और आप तो खुश होते हैं ये वाकया देखकर, दुश्मन के बारे में सोचिए, कहां गई मेरी 35 साल की मेहनत, कहां गया मेरा 35 साल का प्रोपेगेंडा, इतनी मैंने कोशिश की। तो अब बात बहुत ज्यादा फैल रही है, तो मर्जियत की ताकत का एक बहुत बड़ा हिस्सा ये खुमस। आकाय अबुल हसन इस्फहानी का मैंने 2 मरतबा तस्किरा किया, वो भी वाकया खुमस के हवाले से ही था। अब इमाम आ गए, और इमाम ने आने के बाद कहा घास का तिनका भी अगर, ये जुमला रिवायत में नहीं है, इसे मैं बात समझाने के लिए कह रहा हूं, घास का तिनका भी अगर सुफियानी के घर से उठाया है तो वापस जाके उसके घर में रख। अब साहिबान ईमान जो ठीक है, जो सही है, जो हुक्म इमाम को आंखें बंद करके मानते हैं, उनके लिए तो कोई मसला नहीं हुआ, लेकिन लश्कर में एक बगावत हो गई। जब दुश्मन थे तब भी हम माली एतबार से मारे जाते थे, हमारा इमाम आ गए उस बगावत को रोकने के लिए, वो होगी तो, लेकिन उसको रोकने के लिए इमाम ने अपने साथियों से मक्के शहर में पहली शर्त यह लगाई कि दुनिया माल की मोहब्बत दिल से निकाल। वो जो 25 शर्तें हैं इमाम के साथियों की, शर्तें मत कही, वो जो 25 बातों पर इमाम ने बैत लेकर फिर जिहाद शुरू किया, और इस दौरान काबा जो है वो बनता रहा 3 दिन, 25 बातों पर अहद लिया जा रहा। तो उसका एक बहुत बड़ा हिस्सा यह है कि माल की मोहब्बत, और माल की मोहब्बत क्यों नहीं निकली। हर आदमी कहेगा मुझे कोई मोहब्बत नहीं, माल की मोहब्बत का तरीका सादा जिंदगी गुजारना सीखा, छोटा मकान जिससे गुजारा हो जाए तुम्हारा। आयतुल्लाह सिसानी लंदन तशरीफ लेकर बेहतरीन बेड का इंतजाम किया गया, सारी रात को तड़प के उन्होंने गुजारी अगली सुबह। साहिब खाना हैरान, चेहरे के आधार बता रहे हैं कि रात भर जागे, कहा मुझे नींद नहीं आ रही है, मुझे तो जमीन के ऊपर एक चटाई बिछा के दो तभी मैं सो सकता हूं। ये सारी चीजें, 2-4 मरतबा लोग हज करके आते हैं और बात में ना में, अब तो खैर वहां भी मैट्रेस और आ गई है, लेकिन पता नहीं कितने दिन तक उनको बैक पेन होता था कि 3 दिन जो मीना की के खेमे में रात गुजारी। कोई यानी ये कोई खिलाफ अकल बात भी नहीं, आदत के खिलाफ। इसलिए तो कहा पहले से ही सादा जिंदगी के आदि बनो। मुल्तान वालों की मैं तौहीन नहीं कर रहा हूं, अगला जुमला बयान कर, ये मुल्तान के लोगों ने ही मुल्तान में मुझे सुनाया। उन्होंने कहा कि मुल्तान कयामत के बाद, फिर मुल्तान के कुछ लोग जो जहन्नम में पहुंचे, जन्नत में भी है जहन्नम में भी, जन्नत में भी एक लखनऊ कॉलोनी होगी जहन्नम में भी होगी, जन्नत में भी एक हैदराबाद कॉलोनी होगी शफाखाना वाली, और एक जो है वो जहन्नम के अंदर भी होगी। तो है अच्छे बुरे हर कौम में, खुद बनी हाशिम के अंदर भी, सातवें इमाम के खिलाफ नहीं, खाली उनको मुतवज्जे कराने की जरूरत नहीं है, जितने भी लोग खोजा कम्युनिटी है वहां जन्नत में भी होगी और जहन्नम में भी होगी। बनी हाशिम सातवें इमाम खुद जन्नत के सरदार है, उनके 2 बड़े भाई जहन्नम के अंदर, तो मसला और एक भतीजा। लेकिन बात यह हो रही है कि कहा कि मुल्तान वाला जहन्नम में सब लोग गए, अब लखनऊ वाले, मैं लखनऊ कहूं इसलिए आराम से कह देता हूं,
वरना वही होती कि नाम दिए जाते अली भाई और हुसैन भाई और हसन भाई, जरा सुनिए तो खैर तो खुलासा ये कि अब हम सब तो गर्मी से जले जा रहे हैं, वो बड़े आराम से ट्रंक पे ट्रंक रख के बैठा हुआ। अरे भाई जहन्नम के अंदर इतने आराम से, कहा कि हमारे मुल्तान में इससे ज्यादा गर्मी होती है, तो कोई गर्मी ही नहीं है हमारे लिए, ये तो हमारे लिए कोई गर्मी ही नहीं है जहन्नम में, मेरे को फर्क ही नहीं पड़ रहा। इमाम के आने से पहले ही वो आलिशान मकानात, वो बेहतरीन बिस्तर, अब इसके बाद का जुमला सुन लीजिए, ये तो कल की तकरीर का रब्त मिला रहा हूं, कब, एक घंटे के बाद। तो आज की मजलिस कहां गई, आज की मजलिस खत्म हो गई, लेकिन बस ये एक जुमला। मगर ये माल की मोहब्बत इमाम के खिलाफ दूसरी बगावत का सबब बनेगी, और वो जुमला सुन लीजिए कि जो पढ़े लिखे लोग तो अच्छी तरह से उसको जानते हैं, इस बगावत से फायदा उठाने के लिए दज्जाल आए। दज्जाल सुफियानी के बाद आए, पहली बात, चले वो तो समझ में आ गई। दज्जाल खुद इमाम के भी बाद आएगा, जो आखिरी दज्जाल, और वो आएगा इसीलिए कि जब इमाम के लश्कर में बगावत हो रही है, तो जब कोई बगावत करता है तो उसे एक मरकज चाहिए होता है, कोई उसको सपोर्ट करे, तब दज्जाल आए, वो दौलत लेके आएगा, क्योंकि यही तो इमाम के चाहने वालों की डिमांड होगी, सुफियानी के बाद डिमांड यही होगी कि अब तो हमें दौलत का मजा लेने दिया जाए, तो रिश्ते हराम रिश्ते हराम रिश्ते हराम की एक कैटेगरी ये भी है कि बिल्कुल हलाल आपका माल है, अगर हुक्म इमाम या हुक्म मर्जी आ गया इसको हाथ मत लगाओ, अपना माल है हलाल, छह शर्तों पे पूरा उतरने वाला जो कल आ गया फिर भी वो हराम हो जाता है, इमाम ने पाबंदी लगा दी बगावत को। चुनाचे कहा कि इससे पहले कि मैं फौज लेके चलूं और आगे चल के बगावत हो, अभी मामले को साफ करूं, ये बात कबूल है तो मेरे लश्कर में आओ, अगर ये बात कबूल नहीं है तो मत आओ मेरे लश्कर में। वही आखिरी इमाम की शान तो वही है ना जो पहले इमाम की शान, खैबर में जब भी कोई गया आलम लेकर, चाहे जबरदस्ती गया, चाहे छीन के गया आलम, चाहे गश्त करके गया, चाहे छुपा के आलम उठा के भागा, लेकिन हमेशा देखा मेरे साथ कौन आ रहा, और जब मौला चले तो पलट के देखा भी नहीं कि कोई मेरे साथ है कि कोई मेरे साथ नहीं है। यही अली के वारिस ने कहा कि मुझे जरूरत नहीं है, ये बात मानना है तो आओ, नहीं मानना तो अपने घर चले जाओ। उसके बावजूद ये बगावत, और वो क्या बात मनवाई इमाम ने, सादा जिंदगी। हमारी खवातीन हर रोज उनको एक नया जोड़ा चाहिए, फुला तकरीब में पहन लिया है, फुला तकरीब में। मैं ऐसी औरतों को भी जानता हूं जो हिजाब की फिलोसफी के खिलाफ नहीं है, लेकिन इसलिए हिजाब नहीं करती कि फिर अय्याम अज़ा के दो महीने आठ दिन के जो 100 जोड़े सिलवाए हैं वो कहां लोगों को दिखाने का मौका मिलेगा, और फिर आके कंप्लेन करते हैं कि हम पहनने के लिए ढंग का जोड़ा नहीं, हमारे मर्द भी कम नहीं, मर्दों का गाड़ियों का कंपटीशन मुझे पता। अच्छा, मैंने हर तरह की बातें कर दी, हर जगह पे लोगों को कायल कर लिया, आईफोन पे लोग कोई कंप्रोमाइज नहीं, ये तो चाहिए ही चाहिए, और घर में जितने हैं सबको यही चाहिए। देखिए शैतान जो है ना डायरेक्ट नहीं कहेगा कि माल से मोहब्बत कर, जरूरियात को इतना बढ़ा देगा। अच्छा, अब इसका उल्टा नतीजा भी होता है, और उल्टा नतीजा ये होता है कि सादा जिंदगी का मतलब लोग निकालते हैं गंदी जिंदगी, नहाते नहीं, मैले कपड़े पहने जा रहे हैं, बदबूदार लिबास उनके बदन पर, इतनी भयानक किस्म की दाढ़ियां उनके चेहरों पर हैं कि नॉन मुस्लिम को छोड़ो हम मोमिन उनका चेहरा देख के डर जाए। भाई ये सादा जिंदगी, एक रोटी में हमारा गुजारा हो जाता है, एक आधे गिलास पानी में पूरा एक हफ्ता तहारत के साथ भी गुजार लेते हैं, वो कौन सी तहारत होती है। अब यह है कि भाई माल की मोहब्बत, हमें यह चीजें नहीं चाहिए, वो भी इमाम ने रोका उसी खुतबे में, खुतबा नहीं बैतनामा, बहुत मशहूर है इंटरनेट की हर साइट पर, अब तो आ गया। जब मैंने 15 साल पहले टोरंटो में पढ़ा था तो उसको किताबों तक में ढूंढना मुश्किल, अब तो क्लिक के ऊपर आपको वो पूरा बयानामा मिल जाएगा 25 शर्तें। तो एक तरफ है माल की मोहब्बत दिल से निकाली, इतना जुमला कहने से मोहब्बत नहीं निकलेगी, वो सारा तरीका इमाम ने बताया, और दूसरी जाने मोमिन इन अल्लाह युहिब्बुल मुतहरीन, बल्कि जो कुरान ने मस्जिद कुबा की सबसे बड़ी खासियत बताई, दुनिया की सबसे पहली मस्जिद कौन सी है, मस्जिद कुबा, वो ये बताई कि वहां वो लोग रहते हैं रिजालुन युहिब्बु अन यततहर,
तहारत वाले पाकीजा। तो इमाम ने कहा लिबास सादा हो लेकिन साफ सुथरा, दाढ़ियां हो लेकिन कायदे के साथ बनी हुई, बाल हो मगर कंघी। वो बैत हम आप तो खैर जब पूरी रात नहजुल बलागा आप ढूंढ सकते हैं एक जुमले की तलाश में, तो ये बैतनामा तो आपको सेकंडों में मिल जाएगा। दोनों के दरमियान बैठे, और यही वजह कि मैदान करबला की आशूर की सुबह पानी नहीं था, लेकिन पानी के अलावा हर एक को यह हुक्म दिया गया कि तमाम पाकीजगी और नजाफत के आदाब अंजाम दिए जाए। बल्कि यह लफ्ज इतनी तारीखों में आया कि बहुत से लोगों ने कहा कि यह बगैर पानी के नहीं हो सकता, इसलिए करबला में आशूर को पानी भी होगा, होगा वोगा से जो है ये मसले हल नहीं होते, लोग योगा से सारे मसले हल कर रहे हैं, वो इसमें इंशाल्लाह बाद में बात होगी। लेकिन पाकीजगी जो हर एक के पास मैदान करबला में बेहतरीन लिबास यानी साफ सुथरा, वो पहले बाकायदा बालों में कंघियां की, बाकायदा दाढ़ियों की तराश खराश की। मैंने कहा ना कि इसको लोगों ने दुश्मना ने अहले बैत ने बढ़ा के पानी से मिला दिया, जो कतअन गलत और झूठी बात। लेकिन ये झूठी बात आई सी कि ये जो लफ्ज आ गया कि मैदान करबला की फज्र के वक्त तैयारियां हुई, मुजाहिद एक शान के साथ मैदान में जाता। अब आशूर के मसायब का सिर्फ एक जुमला पढ़ के फिर अपने मौजू को बढ़ाता हूं। सिवाय आका हुसैन के जिन्होंने ये सारे इंतजाम तो किए, लेकिन लिबास बहुत पुराना मांगा। इतना पुराना लिबास देखकर शायद ये लोग लिबास लूटने से रुक जाए। तो अब ये मैदान करबला का जादिमा दोनों के बीच में चलना ना इतनी आरामदेह और आलिशान जिंदगी। जुहूर इमाम की मौला सबसे बड़ी निशानियां क्या है? एक सवाल था, उनमें यह सवाल था कि ऊंची ऊंची इमारतें बनाई जाए। अब बहुत सारी चीजें इसमें हराम नहीं है, गुनाह नहीं, लेकिन क्यों आयतुल्लाह सिस्तानी ने फरमाया, क्यों रहबर आगा खामेनाई ने फरमाया? अब आयतुल्लाह सिस्तानी का फतवा तो छुपा दिया गया, छुपाया नहीं, मसले के बस एक आम फतवा। रहबर के फतवे को कितना हाईलाइट किया गया यूरोप मजाक, कि इंटरनेट की चैटिंग मर्द और औरत के बीच में हराम, लड़के और लड़की के बीच में हराम। तो कहा कि अगर हम स्कूल और कॉलेज के नोट्स एक दूसरे से एक्सचेंज कर रहे हैं, वो भी हराम, सिवाय बहुत ही जरूरत के अलावा। भाई क्या इसके अंदर हराम बात? कहा जर्रन जर्रन बेजर्रे जो लग रहा है, ये वो हलाल काम है कि पता भी नहीं चलेगा हलाल काम करने वाले, और शैतान उसे आहिस्ता आहिस्ता खींच के हराम पे ले जाए। बात शुरू होगी जरूरत के कामों से और पहुंच जाएगी उन वाकयात पर जिस पर आज पूरी दुनिया हत्ता मगरबी दुनिया भी परेशान है। वालिदैन तक को पता नहीं चलता और क्या क्या वाकयात हो जाते हैं। ये खाली हमारे इंडिया और पाकिस्तान में नहीं है, कितना बड़ा मसला है ये। क्या शुरू होती है? बहुत ही सीरियस बात। तभी रिवायतों में कि कुरान पढ़ने के लिए नामहरम मर्द और औरत एक जगह पे जमा ना हो, ये हराम नहीं है। जर्रन पे जर्रे ने ये खींचता है आहिस्ता आहिस्ता हराम की तरफ, जो शैतान का तरीकेकार मैं अक्सर एक छोटे से वाकये में पढ़ता हूं। मोमिन शैतान के हाथ में फंस गए। अच्छा, ये एक और सवाल था जिसका जवाब लफ्ज शैतान मेरी जबान पे आया, सुनिए और बस मसाइब की मंजिल। क्योंकि अब नमाज जमात भी अल मेहंदी में होती है मगरिब की 7:30 बजे, जरा सा 5 मिनट हम स्केड्यूल के बाद मजलिस शुरू कर रहे हैं, तो उसकी वजह से ये 5 मिनट देर से बात खत्म होगी आज। लेकिन वो भी 9:25 के अराउंड इंशाल्लाह आपको फारिग करने की पूरी कोशिश की जाएगी। खुलासा ये है कि शैतान, बहुत पढ़ा है मैंने ये जुमला, लेकिन इस वक्त इतने कम वक्त में वो वाकयात पढ़ने का दिल नहीं चाह रहा जो बरसीसा का वाकई आधा घंटा लग जाएगा। बहुत छोटा मोमिन किसी वजह से शैतान के हाथ में फंस गया। शैतान कौन? जिसे दज्जाल की मौत तक अल्लाह ने मोहलत दी, खुल खेलो जो तुम्हारा दिल चाहे करो, जब तक दज्जाल नहीं मरता तुम आजाद। हां, दज्जाल की मौत के बाद फिर शैतान को जंग करना होगा। उस लश्कर की कयादत रसूलुल्लाह करेंगे और अलम मौला जी उठाएंगे। उससे पहले सुफियानी और दज्जाल तक
रसूलुल्लाह और इमाम अली नहीं आएंगे। वो जो मैंने दो दिन पहले जुमला कहा, कल बल्कि कल का, कि मौला जिस लश्कर के अलमदार हों और रसूल जिस लश्कर के सरबरा और कायद, वो है जो आखिरी लश्कर इमाम बनाएंगे शैतान से जंग के। तो उस वक्त तक शैतान आजाद, जब तक दज्जाल जिंदा। तो अब शैतान एक मोमेंट पे उसे ऐसा कंट्रोल हो गया। ये रसूलुल्लाह से पहले शैतान को ये ताकत भी थी, जैसे रिवायतों में ना कि शैतान पहले सातवें आसमान तक जा सकता था, फरिश्तों की बातें सुन के आता था, नजूमियों को बताता था, नजूमी योर स्टार और हॉरोस्कोप जो उस जमाने के टेलीग्राफ वगैरह में या सन में छपा करता है वो नजूमी उसमें छापते थे। शैतान सुन के आया है आसमान से, एक फरिश्ता दूसरे से कह रहा है कि भाई खुला के घर में कल बेटे की मौत आनी है, ये उसने सुना। फरिश्ते ने फरिश्ते से कहा, शैतान ने सुना, शैतान ने इस नजूमी या इस कार वाले को बताया, उसने सन अखबार में छाप दिया। तो लेकिन ये था हजरत ईसा से पहले, और रसूलुल्लाह के बाद शैतान को पहले आसमान पर जाने की इजाजत भी नहीं। तो जुमला ये कह रहा हूं कि शैतान को पहले कुछ इख्तियार थे जो अल्लाह ने कम कर दिए रसूल की विलादत के मौके पर, यह भी एक मौजू, लेकिन फिलहाल मुमकिन नहीं। एक इख्तियार यह भी था कि अगर खुला खुला मौके पे शैतान मोमिन तुझसे मदद मांगने आए तो तुझे इतना इख्तियार कि मोमिन की रूह पे कंट्रोल कर सकता। पेट में जब रोटी ना हो तो आदमी मजबूर हो के अरे के आगे हाथ है, किसी वजह से मोमिन थक गया। शैतान ने कहा कि मैं तुम्हें आजाद कर दूंगा अपने कैद से, मगर तुम्हें मेरा एक काम करना, और वो एक काम भी चलो जरा और तुमको सहूलत देता हूं। जैसे मल्टीपल च्वाइस होते हैं, मैं तीन चीजें रखता हूं, कोई ये कबूल कर। पहला ये कि एक मोमिन मुत्तकी परहेजगार जो तुम्हारे पड़ोस में रहता है नमाज शब काजी उसको कत्ल करो, या ये कि अपने वालिदैन को जूता उतार के मारो और इतना मारो कि बेहोश होकर गिर, और या फिर ये कि शराब का एक गिलास, ये नहीं है शराब, तो शराब का एक गिलास पी लो। मैं तो बतौर मिसाल मेरा हाथ बढ़ गया था, तो कहा कि ये शराब का गिलास पी। मैंने मोमिन से ये जुमला सुना है, जरा सोचिए आप, हो सकता है मजाक कर रहा, कलर्ड गिलास था, मौलाना ने घूंट पिए, कहा मौलाना पता है उसके अंदर क्या था, वो नजर नहीं आ रहा था ना, कलर्ड था गिलास, खैर अब क्या था आपको भी समझिए। तो अब ये कि शराब पी, मोमिन घबरा गया, लेकिन एक बात तो मान नहीं, पहले क्यों शैतान के हाथ जाके बिक गए थे, क्या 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 बात। इन तीनों में उसको सबसे आसान क्या लगी जो आपको भी लगेगी, कि भाई कत्ल और वालिदैन को मारना तो शराब, तो मैं शराब पी। और शैतान हंस, यही तो मैं चाहता था, मैं कत्ल नहीं चाहता था, मैं वालिदैन को नहीं मार नहीं चाहता था, शराब चाहता था, शराब पी। अब शराब पिया, पहली दफा का शराब ही, वैसे इतनी मजे की नहीं होती है पहली दफा की शराब, लोगों का कहना है, फिर खुदा मालूम क्या गलत फहमी हो जाए, लेकिन मशहूर यही है कि इतने मजे की नहीं होती। बीवी की हमेशा शौहर से लड़ाई होती थी, वो रोजाना शराब पी के आता नशे में टुन, रोज झगड़ा होता। एक दिन बीवी ने थोड़ी शराब पी, इतनी कड़वी लगी, कह कर दी ये बेहुदा चीज पीते, और कहा फिर देखो रोजाना तुम मुझसे लड़ती हो और मेरा मजाक उड़ाती हो, ऐसी खराब चीज है ये। तो खुलासा यह कि सुना पहली दफा में बड़ी बदमजा लगती, लेकिन बदमजा के अलावा आदमी बहुत जल्द कंट्रोल खो देता शराब के नशे में, ऑल फॉल पक रहा है, मां रोकने आई, बेटा ये क्या कह रहे हैं, अब शराब में नशे में तो था, जूता उतार के मारा, बाप रोकने आए तो बाप की डबल पिटाई की, सुना है मर्द का डबल हिस्सा होता। तो खैर खुलासा ये है कि अब ये दोनों को मार रहा है, ये चीखो पुकार की आवाज बराबर गई, वो मुत्तकी परहेजगार ये मंजर न बर्दाश्त कर सका कि एक बेटा अपने बाप और मां को, और वो भी 4000 साल पहले मार रहा, आज तो फिर भी समझ में आता, आगे बढ़ा के क्या कर रहे हो, बस एक बार गुस्से में तलवार निकाली तुम हो कौन हमारे मामले में बोलने वाले, शौहर और बीवी के झगड़े होते हैं, हम पर वाजिब है मुसालियात कराना, शौहर का यही जवाब होता, आप होते कौन है हमारे फैमिली मैटर्स में इन्वॉल्व होने वाले। तलवार निकाल के उसकी गर्दन उड़ाई, पता चला शराब भी पी, मां बाप को भी मारा, कत्ल मोमिन भी किया। शैतान यही चाह रहा था, अगर उससे कत्ल करवाता खाली एक गुना होता, बाकी को थोड़ी दो गुना करता हुआ। तो ये जर्रन पे जर्रन का जो मसाला, एकदम से माल की मोहब्बत पैदा नहीं होती, मकान चाहिए, आईफोन चाहिए, खुला कंप्यूटर चाहिए, खुला गाड़ी चाहिए, ये दिल से निकल। अच्छा ये पता कैसे चले,
कि इन दो के बीच में बैलेंस रहे, गंदे भी ना बनो, माल की मोहब्बत भी ना। ये सिर्फ एक चीज ये बताती है, और उस चीज का नाम है इल्मे फिक्र और इल्मे शरीयत, हलाल और हराम का इल्म। अब एक जुमला और सुन लीजिए जो मेरे कल के मौजू को आज मुकम्मल कर रहा। काश काश रसूलुल्लाह का काश सुना, मौला अली का काश सुना, अब छठे इमाम का काश सुनिए जिसकी वजह से हम जाफरी कहलाते हैं। काश मेरे शियों के सरों पे कोड़े मारे जाए ताकि वो हलाल और हराम का इल्म हासिल करें। दुनिया का हर इल्म हासिल करते हैं का, लेकिन काश कोड़े मारे जाए। इस काश को भी जमाने का इमाम पूरा करेगा, लेकिन कल, यानी कल पूरा नहीं करेंगे, कल इस मौजू पे बात होगी। तो काश ये सिर्फ इल्म शरीयत वो है जो आपको बैलेंस बताता है, और ये शुरू होता है वुजू और गुसल और मसे के मसाइल से। आप किसी को साइंस पढ़ाना चाहे या किसी को फलसफा पढ़ाना चाहे, पहले उसे एबीसीडी आपको सिखाना है, ये शुरू करेगा तो वहां तक पहुंचेगा। इसे आप बहुत मामूली समझते हैं, कपड़ा एक बार धोना है कि दो बार, ये उस मंजिल पे आदमी को ले जाता है इल्मे फिक्र, इल्मे शरीयत, हलाल और हराम का इल्म। मिनल हुसैन इब्ने अली इला रजुल फकी अल हबीब इब्न मुबारक मैदान करबला, मुस्लिम इब्ने औसजा लश्कर में क्यों शामिल किए गए, जॉन गुलामे हबशी लश्कर में क्यों शामिल किए गए, बुरैरे हमदानी लश्कर में क्यों शामिल किए गए, हिलाल इब्ने नाफा बजरी लश्कर में क्यों शामिल किए गए, आबिस लश्कर में क्यों शामिल किए गए, शौजब लश्कर में क्यों शामिल किए गए, हमें किसी की तफसील नहीं पता। हबीब इब्ने मुजाहिर क्यों शामिल किए गए वो हमें मालूम। हुसैन ने खत लिख के बुलवाया, और खत में जो लफ्ज था वो ये मिनल हुसैन इब्ने अली, अली के बेटे हुसैन की तरफ से है, इलर रजुल फकी, एक ऐसे मर्द की जानिब जो इल्मे शरीयत और इल्मे फिक्र रखता। अच्छा क्या लिखना चाहिए था हुसैन? अब आजकल तो खत बहुत सिंपल है, लेकिन एक जनरेशन पहले नूर चश्मी, मखदूमी, मोहतरमी, मुकर्रमी, यही सब अल्फाज होते हैं। हुसैन को लिखना चाहिए था, यह खत हुसैन इब्ने अली का है अपने बचपने के दोस्त के नाम, बचपने के दोस्त, यह खत हुसैन इब्ने अली का है अपने नाना और बाबा के सहाबी के नाम। यह नहीं लिखा हुसैन ने, जो बिल्कुल कॉमन सेंस की बात है, क्योंकि फिर करबला के लश्कर की शर्त यह बनती कि नाना का सहाबी हो तो लश्कर में आ सकता, बाबा का सहाबी हो तो लश्कर में आ सकता, बचपने का दोस्त हो तो लश्कर में आ सकता। का ये मेयार ही नहीं है करबला का? करबला का मेयार ये है कि जिस दीन को बचाने के लिए जा रहा है उस दीन को समझता कितना। बहुत ऐसी मंजिल पे मैंने बात खत्म की कि जिसकी वजाहत जरूरी थी, लेकिन अब आ जाए इलर रजुल फकीर। और यहां तक तारीख मैंने पढ़ी, यहां से फिर मक्तल की एक रिवायत मिला। ये तारीख है जिसमें लिखा है कि हुसैन का खत हबीब इब्ने मुजाहिर का सिर्फ एक लकब इस्तेमाल किया, रजुल फकीर, मगर कभी एक लकब सारी जिंदगी के फजाइल पे भारी हो जाए। खैबर में अगर पैगंबर ने सिर्फ एक लफ्ज कहा रजुल कर्रार, ये रजुल कर्रार, रजुल के साथ लफ्ज कर्रार सारे फजाइल के ऊपर भारी हो गया, जरूरत नहीं है वल्लाह। रजुल फकीर, ये तो आ गया तारीख। और मख्तल में क्या आया कि हबीब इब्ने मुजाहिर की एक ये भी खसूसियत, क्या है हबीब तुम कितने खुशकिस्मत हो कि बाकी जो आए हुसैन के खुतबात सुन के आए होंगे, हबीब तुम्हारे नाम जो खत गया हुसैन ने तुम्हें बाद में याद किया, फातिमा की बेटी जैनब ने तुम्हें पहले याद किया। दो मुहर्रम को काफिला करबला के मैदान में पहुंच चुका है, और अब दो मुहर्रम से लेके सात या आठ मुहर्रम तक लश्कर पे लश्कर आ रहे हैं, फौजें आती हैं, शोर होता है, जानवरों की आवाज, इंसानों की आवाज, खेमा लगने की आवाज, हर थोड़ी देर के बाद आवाजें आती। जैनब कहती अम्मा फिज्जा जरा देख के आना, शायद मेरे भैया का कोई मददगार आ गया। और फिज्जा जाती है और आकर कहती है कि नहीं मौला, नहीं शहजादी, ये तो सनान आया,
नहीं शहजादी, ये तो खूली आया, फिर कोई लश्कर आया, कहा शायद मेरे भैया का मददगार। फिज्जा ने कहा नहीं शहजादी, ये तो हरमोला आया। फिर आवाज आई, जैनब ने सोचा शायद मेरे भैया का मददगार नहीं शहजादी, ये तो हमारे साथ आया। फिर आवाजें आई, जरा फिज्जा देख के आना, शायद कोई मेरे भैया का मददगार नहीं शहजादी, ये तो शेमर आया। एक से एक दुश्मन अहले बैत के नाम आ रहे। आखिर एक मरतबा जब उमर साद और शिमर की खबर मिली, कहा फिज्जा जरा मेरे भैया को बुला के ला दो। हुसैन आए, जैनब बहन इस वक्त मुझे क्यों बुलाया? कहा सिर्फ इतना बता दे, क्या इस पूरी कायनात में कोई नहीं है जो मोहम्मद के नवासे की मदद के लिए आए? हुसैन ने सर उठा के आसमान को देखा, फिर जैनब को देखा। जैनब कोई और ये सवाल करता तो मैं उसे समझाता हूं, लेकिन तुम ये सवाल कर रही, तुमने नाना का जमाना देखा, नाना के बाद कोई आया हमारी मदद के? तुमने अम्मा फातिमा का जमाना देखा, अम्मा के जमाने में कोई आया हमारी मदद? तुमने बाबा अली का जमाना देखा, तुमने भैया हसन का जमाना देखा? मगर जैनब ने अजीब जवाब दिया, कहा भैया यकीनन ये मैंने सारे जमाने देखे, लेकिन इतना जानती हूं कोई और आए के ना आए, तेरे बचपने का दोस्त हबीब इब्ने मुजाहिर, अगर उसे खबर मिल गई वो जरूर आए। और हुसैन ने खेमे से बाहर आके अपने खेमे में पहुंच के पहला काम ये किया, हबीब के नाम खत भेजा। और उधर शहर कूफा है, दोपहर का वक्त है, खाने का वक्त है, हालात बड़े खतरनाक हैं, कूफे में पहरा लगा है, सारी सड़कें सारी गलियां सब बंद, कोई आदमी शहर से बाहर नहीं निकल सकता। हबीब अपनी बीवी के साथ बैठ के दोपहर का खाना खा रहे हैं, जौजा हबीब के गले में लुकमा अटका। अरब में इससे फाल निकालते, जौजा हबीब ने घबरा के कहा हबीब ऐसा लग रहा कोई हमें याद कर रहा, ये लुकमे का गले में अटकना कोई हमें याद कर रहा। और एक बार दरवाजे पे नॉकिंग के दस्तक की आवाज आई, हबीब ने वहीं से पूछा कौन? जवाब आया अना बरीदुल हुसैन, मैं हुसैन का कासिद हूं। वो बेख्तियार अपनी जगह से दौड़े, मगर सौजा हबीब जईफ भी है, कासिदे हुसैन भी आया है, फिर भी हिजाब हिजाब है, फौरन पर्दे के पीछे चली गई। दरवाजा खुला, हबीब ने कासिद का चेहरा बाद में देखा, पैरों पे गिर के पैरों को बोसा पहले दिया, इन्हीं कदमों से चल के मेरे आका और मौला की बारगाह से आया। घर में लाके बड़े एहतराम से बिठाया, क्यों आए? कहा कि आका ने ये खत भिजवाया। खत खोला, लिखा था हबीब मैं तेरे शहर के करीब करबला में आ गया हूं, और मेरे साथ मोहम्मद की नवासियां, अली और फातिमा की बेटियां, मेरी बहनें जैनब और कुलसूम भी हैं, मैं तुम्हें अपनी नुसरत के लिए बुला रहा हूं। वो वहीं खड़े हुए हबीब लब्बैक या अबा अब्दुल्लाह, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या आका, आपका गुलाम हबीब आ रहा। एक बार कासिद को तो रुख्सत किया सलाम करके, आका से कह देना कि मैं आ रहा। उधर पर्दा हटा के जौजा हबीब बेचैन होकर बाहर आ गई, हबीब मेरे आका का कासिद क्यों आया? मेरी शहजादी फातिमा के लाल का खत किस लिए आया? अब इस वक्त कूफे के ऐसे खतरनाक हालात हैं कि बाप को बेटे पर, भाई को भाई पर, शौहर को बीवी पे भरोसा नहीं। हबीब घबराए, रात की बात है बताऊं कि ना बताऊं, इम्तिहान लेने के लिए कहा कि आका हुसैन ने मुझे बुलाया है, वो करबला में सैदानियों के साथ आ गए। जौजा हबीब तड़प के कहती है तो तूने क्या सोचा? हबीब ने कहा कि हालात बड़े खतरनाक हैं, इब्ने ज़ियाद की सख्तियां बहुत ज्यादा, सोच रहा हूं कि जाऊं कि ना जाऊं। ये मुहावरतन नहीं कह रहा, तारीख में ये लफ्ज इस तरह लिखा कि इतना सुनना था, हबीब की बीवी ने अपने हाथ से चूड़ियां उतार के हबीब के सामने पहनी, कहा हबीब ये चूड़ियां पहन के घर में बैठ जा, अपनी तलवार मुझे दे, मैं अपने आका की मदद के लिए जाऊंगी। अल्लाह ये दिन आ गया मेरा आका तुझे बुलाए और तू ये कहे कि मैं सोच रहा। हबीब ने कहा कि मुझे तो तेरा ख्याल है, इस बुढ़ापे में मेरे बाद तुझ पर पता नहीं क्या गुजरे। जौजा हबीब ने बड़े जोश के साथ कहा हबीब मैं मिट्टी खा के गुजारा कर लूंगी, मगर ये बर्दाश्त नहीं कर सकती मेरी शहजादी फातिमा का लाल तुझे बुलाए और तू जाने में ताखीर कर दे। हबीब खुशी से खड़े हुए कि मुझे तो खाली तेरा इंतजार था। जौजा हबीब ने दामन पकड़ा, ये जुमला भी मखबल में आया है, कहा हबीब मगर एक शर्त है मेरी,
इसे पूरा करना होगा। जब आका की बारगाह में जाना, पहले मेरा सलाम पेश करना, फिर अपना सलाम आका से कहना। रात के अंधेरे में हबीब निकले, कूपे के पुराने रहने वाले एक एक गली जानते हैं, छुपते छुपाते निकले। गुलाम को पहले से घोड़ा देख के भेज दिया था, आने में देर हो गई। देखा गुलाम घोड़े की गर्दन में बाहें डाले घोड़े से कह रहा, मेरा आका अब तक नहीं आया, अगर वो नहीं आया तो मैं तुझ पर सवार होके आका हुसैन की मदद को जाऊंगा। हबीब ने करबला का रुख किया, मौला अरे आज ये दिन आ गया कि अदना गुलाम भी मुश्किल कुशा के बेटे की मुश्किल कुशाई की बात कर रहे हैं। बात मुख्तसर करता हूं, बहुत लंबी हो गई है मजलिस और कल से तो वैसे ही गम की बड़ी रातें हैं, आज मसाइब कुछ मुख्तसर रहेंगे। हबीब करबला में आ गए। अब बस दो मुहर्रम के बाद आज पहला दिन था कि करबला में कोई लश्कर हुसैन में आया। जैसे ही हबीब आए, हर तरफ से नारा तकबीर बुलंद हुआ, हर तरफ से हबीब के आने पे खुशियां मनाई गई, हर एक हबीब को गले से लगा रहा है, हर एक हबीब को मुबारकबाद दे रहा है। ये आवाजें खेमों में पहुंची। जैनब ने फिज्जा को बुलाया, फिज्जा मेरे भैया के लश्कर में इस वक्त ये खुशी के नारे क्यों बुलंद हो रहे हैं, जरा देख के आना। फिज्जा गई, बाहर आई और वापस खेमे में आई और कहा कि शहजादी मेरे आका के बचपने का दोस्त हबीब इब्ने मुजाहिर आ गया। बस जैनब ने कहा, फिज्जा हबीब से कहना मैं उसे एक लम्हे के लिए बुला रही हूं। हबीब को पैगाम पहुंचा, पहले तो यकीन ना आया, फिर हुसैन के साथ चले। जैनब खेमे के अंदर हैं, पर्दा पड़ा है, उसके साथ हुसैन खड़े हैं, पर्दे के बाहर हबीब हैं। हुसैन ने कहा, जैनब बहन मुबारक हो, मेरे बचपने का दोस्त हबीब आ गया है, मैं इतना सुनना था। जैनब ने पर्दे के पीछे से कहा, हबीब फातिमा की बेटी तुझे सलाम कहती है। और हबीब ने जुमला सुना, गश खा के गिर पड़े, शहजादी आज हम जैसे हकीर गुलामों को इस तरह से सलाम भिजवाया जा रहा। मेरे मरहूम उस्ताद एक जुमला कहा करते, वल्लाहु आलम मक्तल में मुझे नहीं मिला, लेकिन एक जुमला वो कहते। और जब हबीब को होश आया, एक बार पर्दे के पीछे से कहा कि शहजादी आपका गुलाम आपके खानवादे पर अपनी जान कुर्बान करेगा, लेकिन कोई खास ख्वाहिश है? जैनब ने कहा, हबीब मुझे सब मालूम, मेरा नाना और बाबा मुझे सब बता चुका, वो मुझे ख्याल है तो सिर्फ और सिर्फ अपनी चादर और अपने पर्दे का ख्याल है। हबीब ने हाथ जोड़े, शहजादी जब तक आपका गुलाम जिंदा है आपकी चादर पे कोई हाथ नहीं डाल सकता। तो मेरे उस्ताद ये जुमला कहते थे, जब करबला में वो वक्त आया कि जैनब की चादर को छीना गया, जैनब ने मक्तल को देखा, फुरात को बाद में देखा, पहले मक्तल को देखा, आवाज दी, भैया हबीब जरा आके दे, तेरे शहर में तेरी बहन की चादर छीन ली गई। और एक बड़ा अजीब जुमला, हबीब वो सहाबी हैं कि जैसे ही वक्त नमाज आया, कहा कि आका ये नमाज, अबू सुमामा ने कहा नमाज पढ़ना हो, और हुसैन ने कहा अभी ये सब कूफे वाले हैं, तुम भी कूफे वाले हो, जाकर इनसे नमाज की इजाजत दो। एक बार हबीब आगे बढ़े, सिर्फ हमें नमाज पढ़ने दो। लश्करे आदा में उमर साहब की फौज ने कहा, हबीब तुम्हारी नमाज कबूल कहां है जो नमाज पढ़ने जा रहे? बे अख्तियार एक जुमला कहा कि है दुश्मनाने खुदा, तुम्हारी नमाजें कबूल हो और मोहम्मद के बेटे की नमाज कबूल ना हो। वहीं से आवाज दी, आका हुसैन अब ये नमाज कौसर के किनारे आपके नाना के पीछे पढ़ूंगा। तलवार निकाली, हबीब मारे गए, हबीब का सर कटा। 11 मुहर्रम को ये काफिला कूफे में दाखिल हुआ। बस आखिरी दो जुमले, 11 मुहर्रम को काफिला कूफे में दाखिल हुआ। एक बार काफिला आगे बढ़ रहा है, एक छोटा सा बच्चा आता है और आने के बाद आका सज्जाद के करीब पहुंचा। हाथों में हथकड़ी है, पांव में बेड़ी है, गले में तौक है, कमर में लंगर है, सर झुका हुआ है और करीब आने के बाद सलाम किया। एक मरतबा सज्जाद इमाम है जानते हैं, पलट के कहा, फूफी अम्मा ये हबीब का यतीम आया है, हमें सलाम कर रहा है। एक बार जैनब ने घबरा के कहा, अरे हबीब के यतीम ये बता तेरी माँ कहाँ है? करीब के घर की छत से आवाज आई, शहजादी आपकी कनीज यहाँ पे बैठी है मगर मेरी निगाहें नहीं उठ रही। जैनब ने कहा, जौजा हबीब मैं तेरा इंतजार कर रही थी, मैं तुझे ढूंढ रही थी। अरे मैं तुझे तेरे शौहर का पुरसा देना चाहती हूँ। अरे मेरा पुरसा ले, तेरा शौहर मारा गया। बस एक जुमला और, एक बार मेरा दिल चाहता है पूछूं, शहजादी जौजा हबीब को पुरसा दिया? आपके घर आने के तो 18 लाशें उठते हैं,
कोई आपको भी पुरसा देने आया हो, किसी ने आपको भी अब्बास अकबर को पुरसा दिया, और उधर एक आखिरी मंजर देखिए, हबीब का बड़ा बेटा तलवार लेके आगे बढ़ा, उधर गया जहां नोके नैजा पर हबीब का कटा सर नजर आ रहा है, जिसके हाथ में वो नैजा था तलवार से हमला करके उसे मारा, अपने बाबा का सर लेके चला, मक्के में दफन किया, मगर सर लेके चला जुमला कहके चला, और जुमला क्या था, जिनके वारिस जिंदा हो उनके कटे सर शहरों में नहीं घुमाए जाते हैं, ये कह के जवान बेटा ये सर लेके चला। अरे जरा सोचिए, जब ये जुमला मेरे आका सज्जाद ने सुना होगा, जिसका वारिस जिंदा हो कन्नों के नैजा पे बाबा का कटा। अजरकुम अल्लाह, खुदावंदा हबीब इब्न मुजाहिर के इस ईसार वफा का वास्ता हम में से हर एक को आले मोहम्मद और मकसद अहले बैत का इतना ही वफादार करार दे। खुदावंदा इन मसाइब पे गिरिया करने वालों का वास्ता इनकी तमाम दुआएं कबूल फरमा, दुनिया भर के मजलूम मुसलमानों और साहिबान ईमान की मदद फरमा। खुदावंदा हम सबको सीरत अहले बैत पे चलने की तौफीक अता फरमा, जिंदगी भर मातम करते रहे, मरने के बाद भी हमारी जिंदगी इसी मातम अहले बैत में गुजरे। और खुदावंदा जिनका वारिस जिंदा हो, मेरे आका हुसैन का वारिस जिंदा है, तुझे वास्ता इन मजालिम का, हुसैन के जिंदा वारिस इमाम जमाना के जुहूर में ताजील फरमा। मातम हुसैन,